have stress and feeling of stress. Stress is natural part of our every person's life. Stress is any change, internal or external, positive or negative, to which a person must adapt. To simplify, stress is anything that causes physical or mental wear and tear. Stress can also be defined as our mental, physical, emotional, and behavioral reactions to any perceived demand or threat that makes you feel threatened or upset your balance in some way. Now, what are the source of stress? Though most of the source we are already knowing the sources, here it is summarized for technical persons. We are also technical persons, our engineering faculty is also technical persons. So social relationship is somewhat a big task for technical persons. Art people, it is very common to handle the relationships. So for ourselves, relations are somewhat having stress. Financial, as we all know, EMIs and all these things and this financial era. Now come on to academic. That is most useful for this lecture. Strict schedules definitely have stress. Work deadlines, another factor. Responsibilities, poor time management. These all three will have less stress if time management is good. But simultaneously, if time management is poor, then all three will impact along with the fourth one also. And daily life stresses are, as all you know, how to manage the daily life. Now, what is physiological reaction to stress? In stress, two situations are possible. Either we will fight with that or we will flight from that. Now, physiological reaction, that the physiological mechanism which created in our body. So the response we noted is physiological responses can accumulate and result in long-term wear on the body. Like this rope. Now, stress, long-term wear on the body or mind will lead to psychiatric disorders. Many are written here: headache, depression, sadness, migraine, pressure. Many are written on this globe. Now, what is the effects of stress? Though optimal stress is helpful in real threat, it increases speed of thoughts, muscle tone, heart, and respiratory rate. If experienced all times and every day, then body will remain in a state of red alert. If this occurs, person becomes tired, anxious, or depressed. Now, is all stress bad? No, not at all. Some stress can be happy, exciting, and challenging. A mild degree of stress and tension can sometimes be beneficial. Feeling mildly stressed when carrying out a project or assignment often compels us to do a good job and to work energetically. Similarly, physical exercising can produce a temporary stress on body functions, but its health benefits are indisputable. It is only when stress is overwhelming or poorly managed that its negative effect appears. Now, this is a graph we very commonly see in statistics and all these things. Optimal stress level different for different persons, but stress up to a level give increasing trend of performance. At the a level it is of at peak performance, but after that performance decreases. So optimal stress though differs for every individual, but that is the required. Now, red flag signs. Being tense and finding little or no time to relax is an important stress indicator. Many people, अगर कॉमन लैंग्वेज में कहें तो बहुत सारे लोग कहेंगे यार आजकल तो आराम करने का ही फुर्सत नहीं मिलता है, जिंदगी इतनी भागी जा रही है, पता ही नहीं है क्या करें क्या नहीं करें, आधी चीजें भूल जाते हैं, कुछ काम रह जाते हैं. सो दीज टाइप ऑफ कमेंट्स अगर हम किसी से सुनते हैं तो हो सकता है वो गॉसिप्स का पार्ट भी हो, पर मोस्ट ऑफ द टाइम वो स्ट्रेस का इंडिकेटर होते हैं.
Prolonged tension can causes. Now, जो पहला पॉइंट है, the first point is indicating that what is the acute presentation of stress. This is chronic presentation of the stress. When stress is prolonged, this create, this causes muscle aches. कई लोग कहते रहते हैं बदन दुख रहा है, बदन दुख रहा है, लेकिन पहचान नहीं पाते हैं कि हमें स्ट्रेस से हो रहा है. विटामिन डी खा लेंगे, कैल्शियम की गोलियां खा लेंगे. पेन एंड फटीग. नाउ मोर फिजिकल साइंस आर हेडेक, नर्वसनेस, रेसेस, स्टोमक एक्स. मेनी पीपल टेक गैस्ट्रोएंटेरोलाइटिस ट्रीटमेंट फॉर स्टोमक प्रॉब्लम्स, फास्ट हार्ट बीट. फॉर दैट मेनी ए पर्सन गोज टू कार्डियोलॉजिस्ट एंड गो फॉर ईसीजी एंड 2D को, ऑल दीज थिंग्स. रेस्पिरेशन, फॉर दीज प्रॉब्लम्स ऑल्सो मेनी पेशेंट विजिट रेस्पिरेटरी फिजिशियन, दैट इज चेस्ट फिजिशियन. इंक्रीज यूरिनेशन, स्लीप डिस्टर्बेंस, लॉस ऑफ एपेटाइट. मोस्ट ऑफ द पेशेंट कम्स टू साइकेट्रिस्ट फॉर दिस ओनली प्रॉब्लम, स्लीप डिस्टर्बेंस. रेस्ट ऑफ द पेशेंट फर्स्ट ऑफ ऑल गोज टू अदर फिजिशियंस एंड देन कम टू साइकेट्रिस्ट. सो आई एम टेलिंग दिस थिंग बिकॉज वी आर नॉट नोइंग वट स्ट्रेस रियली कॉजेस. दैट्स वाई वी आर नॉट कंसल्टिंग एट ए प्रॉपर प्लेस ऑल्सो. नाउ मेंटल माइंड फंक्शंस, लैक ऑफ कंसेंट्रेशन, फॉरगेटफुलनेस, ड्रॉप इन सोशल परफॉर्मेंस, अनेबल टू स्टडी, केयरलेसनेस, एंड मोस्ट कॉमन इज इरिटेबिलिटी विच इज नोटिस्ड बाई एवरी वन. नाउ सम पर्सनैलिटीज आर वेरी ससेप्टेबल टू द स्ट्रेस. दीज आर एंग्शियस अवॉइडेंट पर्सनैलिटी. जो लोग एंग्शियस होते हैं वो ज्यादातर सोशल सिचुएशन को, ज्यादातर टास्क को अवॉइड करते हैं. दैट इज वाई दिस पर्सनैलिटी इज कॉल्ड एज एंग्शियस अवॉइडेंट पर्सनैलिटी. ऑब्सेसिव कंपल्सिव पर्सनैलिटी. ऑब्सेशन, यू ऑल नो कि ऑब्सेशन जिन लोगों को होता है वो एक काम को एक पर्टिकुलर तरीके से करना चाहते हैं, नहीं कर पाते हैं तो वो स्ट्रेसफुल हो जाते हैं, और स्ट्रेस को अंडू करने के लिए कुछ कंपल्सिव एक्ट करते हैं. सच टाइप ऑफ पर्सनैलिटी आर कॉल्ड एज ऑब्सेसिव कंपल्सिव पर्सनैलिटी. एंड थर्ड एंड फोर्थ आर हिस्टोनिक पर्सनैलिटी एंड नार्सिसिस्टिक पर्सनैलिटी. ये वो लोग होते हैं जो अपने आप को हमेशा शो ऑफ करने की कोशिश करते हैं या अटेंशन गेन करने की कोशिश करते हैं. पार्टी, जैसे गर्ल्स के लिए कहें तो पार्टी गर्ल, या बॉय के लिए कहें तो हैंडसम बॉय पार्टी में दिखे या एवरीवन हमारे पे कमेंट करे. तो ये पर्सनैलिटी मेंटेन करना या उस चीज को मेंटेन करना, इट्स वेरी स्ट्रेसफुल. ऐसे लोगों को ये होता है कि कहीं भी गए सोशल गैदरिंग में और किसी ने नोटिस नहीं किया, किसी ने कोई कमेंट नहीं दिया, तो फट से एंग्जियस हो जाते हैं और स्ट्रेसफुल हो जाते हैं. नाउ ए वेरी कॉमन मिथ अबाउट स्ट्रेस, दैट इज नो सिम्टम्स नो स्ट्रेस. बट फैक्ट इज दैट इनिशियल सिम्टम्स आर माइल्ड एंड नॉट नोटिसेबल. और इंडियन में पॉपुलेशन में यह है कि सिम्टम्स को इग्नोर भी किया जाता है. जैसे अपन तो खैर पढ़े लिखे लोग, टेक्निकल लोग हैं, जो लेमेन होते हैं ग्रामीण पॉपुलेशन, और वो तो सब कहेंगे साहब आज बादल हो गया उसकी वजह से हो रहा है, मौसम चेंज हो गया उसकी वजह से. दे एट्रीब्यूट टू सम नेचुरल कॉजेज और सम सर्कमस्टांसेस, बट दे नेवर रिकॉग्नाइज दैट दिस इज इफेक्ट ऑफ स्ट्रेस. नाउ स्ट्रेस इज ऑल्सो हैविंग वेरिएबिलिटी. सिमिलर स्ट्रेस कैन जनरेट डिफरेंट रेस्पॉन्स इन डिफरेंट पर्सन. सिमिलरली सिमिलर स्ट्रेस कैन जनरेट डिफरेंट रेस्पॉन्स एट डिफरेंट टाइम इन सेम पर्सन. इन अदर वर्ड्स, रिएक्शन टू स्ट्रेस इज इंडिविजुअलाइज टू पर्सन एंड टाइम. नाउ कम टू दी मेन टॉपिक. दिस वॉज ऑल इंट्रोडक्शन अबाउट द स्ट्रेस, एंड नाउ अवर रियल टॉपिक फॉर टूडे इज स्ट्रेस मैनेजमेंट. It is impossible to completely eliminate stress, this effect. Now, what to do is there are two goals. First goal is to identify resources to help you to manage the stress in your life. स्ट्रेस को अगर मैनेज करना है तो पहले हमें हमारे रिसोर्सेज तलाश करने पड़ेंगे. हमारे पास रिसोर्सेज क्या क्या हैं जिनसे हम हमारा स्ट्रेस मैनेज कर सकते हैं. सपोज करिए किसी को फाइनेंशियल स्ट्रेस है, तो उसको पहले रिसोर्सेज तलाश करने पड़ेंगे कि मेरे पास रिसोर्सेज क्या क्या हैं जहां से मैं मेरा फाइनेंशियल सपोर्ट ले सकता हूँ. सेकेंड गोल इज टू लर्न मैनेजमेंट ऑफ स्ट्रेस. नाउ स्ट्रेस मैंने पहले कहा कि इनएविटेबल पार्ट है लाइफ का और इम्पॉसिबल है टू एलिमिनेट. सो मैनेजमेंट ऑफ द स्ट्रेस भी सीखना पड़ेगा. डीलिंग विद स्ट्रेसफुल सिचुएशन, एक 4A होते हैं वो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं. जिसमें दो तो ए होते हैं चेंज द सिचुएशन, और दूसरे ए होते हैं चेंज योर रिएक्शन. नाउ व्हाट आर दीज टू? चेंज द सिचुएशन, अवॉइड द स्ट्रेसर इफ पॉसिबल, ट्राई टू अवॉइड द स्ट्रेसर, और ऑल्टर द स्ट्रेसर. नाउ चेंज योर रिएक्शन इज इफ दीज टू आर नॉट पॉसिबल, देन अडेप्ट टू द स्ट्रेसर. If it is not also possible, then accept the stress. Now, in detail, some detail, no? Not too much detail.
अवॉइड द स्ट्रेसर. नाउ लर्न हाउ टू से नो, नो योर लिमिट्स एंड स्टिक टू देम. बहुत सारे लोग जो गवर्नमेंट जॉब में है, जैसे आप लोग भी हैं, हम भी हैं, कई ऐसी जगह होती है जहां हम काम के लिए ना नहीं कर पाते, इंपॉर्टेंट असाइनमेंट होते हैं, उसके बीच में किसी फ्रेंड ने कोई काम कह दिया, किसी कुलीग ने काम कह दिया और उसके लिए भी हाँ भर लेते हैं, बच्चे ने काम कह दिया उसकी भी हाँ भर लेते हैं, वाइफ ने कह दिया उसकी भी हाँ भर लेते हैं, फ्रेंड ने कह दिया उसकी भी हाँ भर लेते हैं, और फिर स्ट्रेस में आ जाते हैं कि यार ये काम तो 5 बजे तक करना था, 6 बजे तक करना था. तो जिनको नो कहा जा सकता है उनको नो करिए, अपनी लिमिट्स पहचान के. अवॉइड पीपल हु स्ट्रेस यू आउट. कुछ लोग होते हैं जो आपको स्ट्रेस आउट करते हैं, तो उनको अवॉइड करिए. अवॉइड हॉट बटन टॉपिक्स, जो टॉपिक हॉट बटन्स हैं और जिनके लिए आपके पास कोई मैनेजमेंट की स्ट्रेटेजीज या आप उस अथॉरिटी में नहीं है कि उनको कर सकें, तो उनको अवॉइड करिए. ड्रॉप टास्क दैट आरंट ट्रूली नेसेसरी टू द बॉटम ऑफ द लिस्ट ऑफ और एलिमिनेट देम एंटायरली इन टू डू लिस्ट. एवरी पर्सन हैव ए टू डू लिस्ट, और इफ नॉट हैविंग, इट्स ए गुड प्रैक्टिस टू हैव ए टू डू लिस्ट. तो उस टू डू लिस्ट में हमेशा आप करते रहिए. आजकल तो मोबाइल में, कई लोगों ने मैंने देखा है, मोबाइल में व्हाट्सएप पे लिख के छोड़ देते. जैसे मान लीजिए मेरा फोन है, मैं मेरी वाइफ के व्हाट्सएप पे डाल दूंगा आज मुझे क्या क्या करने हैं, तो मेरी वाइफ को भी ध्यान रहेगा, मुझे भी ध्यान रहेगा. फिर मुझे लगेगा दोपहर तक यार ये दो काम आज नहीं करने हैं, तो मैं उसको वापिस कॉपी करके और उसमें से वो दो चीज वापिस नीचे कर दूंगा. तो और यह जरूरी है कि यार ये काम छोड़ सकते तो एलिमिनेट कर देंगे. तो टू डू लिस्ट को हमेशा आप दिन में एटलीस्ट 3 बार उसको वेरीफाई कर लीजिए या करेक्ट कर लीजिए. नाउ ऑल्टर द सिचुएशन. सेकेंड थिंग, इफ यू कांट अवॉइड अ स्ट्रेसफुल सिचुएशन, ट्राई टू ऑल्टर इट. बी मोर असर्टिव, डोंट टेक ए बैक सीट इन योर ओन लाइफ. डील विद प्रॉब्लम्स हेड ऑन, डूइंग योर बेस्ट टू एंटिसिपेट एंड प्रिवेंट देम. हमेशा सिचुएशन को हैंडल करने के लिए फ्रंट सीट पे रहिए आपकी लाइफ में, और प्रॉब्लम्स का हेड ऑन होकर के फेस करने सीखिए. नाउ थर्ड इज अडेप्ट टू द स्ट्रेसर. इफ यू कांट चेंज द स्ट्रेसर, चेंज योर सेल्फ. ट्राई टू व्यू स्ट्रेसफुल सिचुएशन फ्रॉम ए मोर पॉजिटिव पर्सपेक्टिव. लुक एट द बिग पिक्चर, एडजस्ट योर स्टैंडर्ड्स. परफेक्शनिज्म इज ए मेजर कॉज ऑफ अवॉइडेबल स्ट्रेस. सेट रीजनेबल स्टैंडर्ड्स फॉर योर सेल्फ एंड अदर्स. ये एक बहुत अच्छी चीज है कि किसी भी चीज को परफेक्ट करने का ऊपर वाला जो मार्क्स है या ऊपर वाला जो पॉइंट है वो बहुत कम चीजों में डिसाइडेड होता है, बाकी किसी चीज में डिसाइडेड नहीं होता है. सो हमें एक रीजनेबल स्टैंडर्ड तय कर लेना चाहिए, और उस रीजनेबल स्टैंडर्ड से अगर हम काम करेंगे तो हमारे काम टाइमली फिनिश होते जाएंगे और दूसरे कामों के लिए हमारे पास टाइम मिलेगा. नाउ अडेप्ट एंड एडजस्ट योर एटीट्यूड. दिस इज द लास्ट ए विच वी हैव डिस्कस्ड इन प्रीवियस स्लाइड. हाउ यू थिंक कैन हैव ए प्रोफाउंड इफेक्ट ऑन योर इमोशनल एंड फिजिकल वेलबींग. इफ यू सी गुड थिंग्स इन योर सेल्फ, यू आर मोर लाइकली टू फील गुड. नाउ एक्सेप्ट द थिंग्स यू कांट चेंज. दिस इज ऑलरेडी आई थिंक नहीं दो. सम सक्सेस ऑफ स्ट्रेस आर अनअवॉइडेबल. यू कांट प्रिवेंट और चेंज स्ट्रेसर्स सच एज द डेथ ऑफ ए लव्ड वन और ए सीरियस इलनेस. ये हमें एक्सेप्ट करने होते हैं, ऐसे चेंजेस जो होते हैं स्ट्रेस के. डोंट ट्राई टू कंट्रोल द अनकंट्रोलेबल, पर्टिकुलरली द बिहेवियर ऑफ अदर पीपल. बहुत सारे लोग होते हैं जो रोड पे कई बार चलते हैं ना, तो उनको ये प्रॉब्लम होती है कि साहब ये आगे वाला गाड़ी से टेढ़ी मेढ़ी क्यों चला रहा है, ये मेरे को साइड क्यों नहीं दे रहा है, या इसके बाप की रोड है क्या जो ऐसे चल रहा है. पर उसका बिहेवियर हम कंट्रोल नहीं कर सकते. इससे अच्छा है कि हमें जैसे चलना है वो हम देखें, उसको जो करना है वो करेगा, क्योंकि वो हमारे कंट्रोल में नहीं है. नाउ कम्स टू ए थेरेपी विच इज वेरी कॉमन इन स्ट्रेस डीलिंग, एंड वी साइकेट्रिस्ट एंड काउंसलर्स मोस्ट ऑफ द टाइम फोकस ऑन दिस थेरेपी, एंड दिस इज द टेक्निकल पार्ट ऑफ द स्ट्रेस मैनेजमेंट. सो आई एम फोकसिंग ऑन दिस इन फ्यू स्लाइड्स, एंड देन वी विल कम ऑन द जनरल टॉपिक, जनरल मैनेजमेंट विच आर वेरी इजी इन जनरल लैंग्वेज, बट दिस इज समवट टेक्निकल, एंड आई हैव कॉन्फिडेंस दैट यू विल गॉट दिस पॉइंट. बेस्ड ऑन नोटिस दैट नोशन दैट कॉग्निटिव अप्रेजल अबाउट स्ट्रेसफुल इवेंट्स एंड द कोपिंग एफर्ट्स रिलेटेड टू दीज अप्रेजल्स. सो कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी का अगर मैं दूसरे वे में अगर आपको मीनिंग बताऊं, तो ये होता है कि कॉग्निशन मतलब हमारे माइंड के जो फंक्शंस होते हैं, सोचने का ढंग, हमारा उसको एक्शन में लाने का ढंग, उसके लिए प्लानिंग जो करते हैं हम चीजें, उसको जो हमें किसी ने कहा उसको इंटरप्रेट करते हैं, ये सब हमारे कॉग्निटिव फंक्शंस हैं. और इनके आधार पे जो हमारा आउटपुट होता है वो हमारा बिहेवियर होता है, जो हमारे फिजिकल एक्शंस में दिखता है. ठीक है, तो इसको, ये जो हमारा कॉग्निटिव और बिहेवियर का जो कॉम्बिनेशन होता है, इसको चेंज करना ही कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी का नाम है.
So these two points play a major role in determining stress responding. Now, CBT model of stress coping in stress management. Now, CBT model है क्या ये? Cognitive behavior therapy model क्या है? Two types of cognitive appraisals are important in mediating reaction to stress. Primary appraisals, and in next slide, definitely secondary appraisals. So we discuss first primary appraisals. The way in which one evaluates significance or meaning of given event. हम उस इवेंट को किस वे में इंटरप्रेट करते हैं. सपोज करिए व्हेन इवेंट्स अप्रेजल एज हार्मफुल एंड थ्रेटनिंग द इंडिविजुअल बिकम मोर एंग्शियस डिप्रेस्ड एंड विड्रॉन. विड्रॉन मतलब कुछ भी काम करने की इच्छा नहीं होती अपना, वो विड्रॉ करके बैठ जाता है. इफ द सेम इवेंट व्यूड इज चैलेंजिंग देन मोर पॉजिटिव आउटकम्स इज लाइकली टू अकर. नाउ सेकेंडरी अप्रेजल्स, प्रोसेस ऑफ इवेलुएटिंग What can be done about the stress event, stressful event? Factors affecting are width of individuals' repertoires of their coping skills, their mastery of specific coping skills, their expectation that their skill will be effective. बहुत सारे लोगों के पास कोपिंग स्किल्स होती हैं, उनको पता ही नहीं होता हमारे पास कोपिंग स्किल है इस स्ट्रेस को कोपअप करने के लिए. और वो क्या है, क्योंकि उनकी खुद को मास्टरी नहीं होती है उन कोपिंग स्किल से. वो है तो सही लेकिन मास्टरी नहीं होती है, और मास्टरी भी होती है तो खुद को कॉन्फिडेंस नहीं होता है, एक्सपेक्टेशन नहीं होती है कि मैं इन पे ये इफेक्टिव होंगे क्या, इसलिए वो यूज नहीं कर पाते. नाउ सीबीटी हैज थ्री एम इन स्ट्रेस मैनेजमेंट. अब सीबीटी की हमने ये देख लिया कि भाई जैसे लास्ट में देखा था सीबीटी मॉडल क्या है. नाउ एम क्या है सीबीटी के, हमारे स्ट्रेस मैनेजमेंट में क्या एम से हम करते हैं उसको. थ्री एम्स हैं. टू हेल्प इंडिविजुअल बिकम मोर अवेयर ऑफ देयर ओन कॉग्निटिव अप्रेजल्स ऑफ स्ट्रेसफुल इवेंट्स. ये अगली स्लाइड और क्लियर करूंगा मैं. ऑब्जर्वेंट होना चाहिए अपनी अपनी उनके लिए. टू एजुकेट इंडिविजुअल अबाउट हाउ देयर अप्रेजल्स ऑफ स्ट्रेसफुल इवेंट्स कैन इन्फ्लुएंस नेगेटिव इमोशनल एंड बिहेवियरल रेस्पॉन्स एंड टू हेल्प देम रिकंसेप्चुलाइज देयर एबिलिटीज टू अल्टर दी अप्रेजल्स. वो पहले अपने स्ट्रेसफुल इवेंट्स और नेगेटिव इमोशंस को रेस्पॉन्स को पहचाने और फिर उनको रिकंसेप्चुलाइज करे और फिर अपनी एबिलिटी को यूज करना सीखे. टू टीच इंडिविजुअल हाउ टू डेवलप एंड मेंटेन द यूज ऑफ ए वैरायटी ऑफ इफेक्टिव कॉग्निटिव एंड बिहेवियरल स्ट्रेस मैनेजमेंट स्किल्स. आगे स्लाइड में थोड़ा क्लियर करता हूँ, उसका थोड़ा टेक्निकल हो गया. नाउ स्ट्रेस मैनेजमेंट ट्रेनिंग जो देते हैं उसमें पहले क्या होता है, ये इससे समझ में आ जाएगा ये एम क्या थे. इस एम इस पे क्लियर हो रहे हैं, पांच एम है ये, वो जो पीछे तीन एम थे उनके. So it involves CBT is used, training is provided in a wide range, stress management skills. Five important core skills are basically, तो ये पार्ट एक सेशंस का होता है, एक सेशन तकरीबन पौन घंटे का होता है, 12 से लेके 20 सेशंस तक होते हैं ऐसे. लेकिन मैं आपको इसका छोटा सा पार्ट वो समझा रहा हूँ जो हम पेशेंट को टास्क देते हैं उसमें से, वो पार्ट जैसे सेल्फ ऑब्जर्वेशन का टास्क हम पेशेंट को देते हैं भैया आपको करना है. कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग हम साइकेट्रिस्ट और काउंसलर्स करते हैं, तो इसके बारे में मैं आपको एक एग्जांपल बता के छोड़ दूंगा. बाकी तो ये जब कोई डिजीज पर्सन हो जाए तो हमारा काम है. रिलैक्सेशन ट्रेनिंग हम पेशेंट को बताते हैं और उसको सिखाते हुए फिर वो यूज करता है. टाइम मैनेजमेंट की कंसेप्ट पेशेंट को सिखाया जाता है और पेशेंट से ही पूछ के उसके टाइम मैनेजमेंट उसको सिखाया जाता है. ऐसी प्रॉब्लम सॉल्विंग भी पेशेंट के खुद के ही जो सपोर्ट सिस्टम होते हैं या उसकी जो स्किल्स होते हैं उनमें से ढूंढनी पड़ती है प्रॉब्लम स्किल कैसे है, मैं आपको बताता हूँ उसमें कैसे है. सेल्फ ऑब्जर्वेशन का मतलब है कि आप अपने आप को ऑब्जर्व करें कि इस स्ट्रेसफुल सिचुएशन में मैंने क्या गलती की, किस तरह से मैंने हैंडल किया, क्या मेरा रिएक्शन था. ये है ये आगे स्लाइड में स्ट्रेस ऑब्जर्वेशन, सेल्फ ऑब्जर्वेशन बाकी क्लियर करूंगा. कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग ये होती है कि कॉग्निटिव मींस अगर आपने कोई चीज को कैसे तो स्टिमुलस को इंटरप्रेट किया, फिर आपकी थॉट प्रोसेस क्या रही और फिर आपने आउटकम क्या दिया उसका. जैसे सपोज करिए आज आप एक फैकल्टी हैं और आपको डीन साहब या आपके प्रिंसिपल साहब जो भी आपके होते हैं पोस्ट, या वाइस चांसलर साहब, वाइस चांसलर साहब होते हैं, उन्होंने कोई टास्क दे दिया आपको, साहब ये टास्क करिए. उससे पहले चार टास्क और भी आपके पास है, और आपका एक कलीग है जो आधी बार कोई काम करता नहीं है या आता नहीं है, आता है तो बाजार के काम बोल के चला जाता है, बैंक का काम करने जाना वो जा रहा है, उसको कोई काम नहीं दिया. अब आपको टास्क दे दिया तो आप सोचोगे यार मेरे को ऐसे टास्क मिलते हैं, ये है वो है, आज तो मेरे को भी बच्चों को मूवी दिखाने जाना था और ये शाम तक भी टास्क पूरा नहीं होगा, और होगा तो भी घर पे भी जाके इसको लैपटॉप पे करना पड़ेगा. ऐसी थॉट ऑफ प्रोसेस आपके दिमाग में चली और फिर आप सोचोगे हमेशा से ही होता है, मैं जब बचपन में था जब भी मेरे माँ बाप है ना भाई बहन वो काम देते थे मेरे को ही काम देते थे, शादी के बाद भी हम चार भाई थे लेकिन हमको ही ज्यादा काम मिला और माँ बाप की सेवा भी हमें ही करनी पड़ी. ऐसे लॉट ऑफ थॉट्स आप अपनी मेमोरी से भी इकट्ठे करके और उस बात को सर्टिफाई कर लोगे अपने अंदर ही कि यार ये सब कुछ मेरे साथ ही गड़बड़ होता है, मैं तो गधे की तरह बोझे से मरे जा रहा हूँ हर जगह. अब इसकी कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग पॉजिटिव क्या होगी कि यार मैं काम के लायक हूं इसलिए मुझे काम मिलता है,
ये मुझे लर्निंग हो रही है, और ये आगे जाके मैं कोई मैनेजमेंट की सीट पे पहुंच गया, क्या पता कल को मैं खुद ही वाइस चांसलर बन जाऊं। तो मेरे को ये सब काम आने तो चाहिए, और मेरे को खुद को आएंगे तभी तो दूसरों से करवा पाऊंगा। सो इट्स अपॉर्चुनिटी फॉर मी। और बचपन से मेरे को सब लोगों ने इतना सारा काम दिया, इसलिए मुझे काम आता है। आई आई लर्न टू हाउ टू हैंडल दी मेनी जॉब्स एट ए टाइम। सो ये कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग होती है, जो पेशेंट की थॉट प्रोसेस जान करके और उसकी हिस्ट्री लेके उसको फिर बताया जाता है कि नहीं, दिस इस चीज को आपको ऐसे नहीं ऐसे लेना है, इस तरह से। ठीक है। नाउ रिलैक्सेशन टेक्निक ट्रेनिंग, ये तो आप सब जानते हैं, आजकल खूब प्रचार हो रहा है चीजों का, योगा और ये सब चीजें, इसकी बात करेंगे आगे जाके। नाउ टाइम मैनेजमेंट, इसके ऊपर तो बहुत लेक्चर होते हैं, हम साइकेट्रिस्ट के अलावा बहुत सारे और भी ऑरेटर्स होते हैं, वो लेक्चर देते रहते हैं इस पे। तो टाइम मैनेजमेंट, और आप सब लोग जानते हैं टाइम मैनेजमेंट कैसे है, चीजों को पैरेलल कैसे करना है, एक साथ कैसे करना है, बिफोर टाइम कैसे करना है, यही टाइम मैनेजमेंट है। प्रॉब्लम सॉल्विंग का एक एग्जाम्पल जरूर मैं देना चाहूंगा आपको कि कैसे प्रॉब्लम सॉल्विंग है। प्रॉब्लम सॉल्विंग का मतलब ये नहीं है कि किसी को आप ये कहते यार ऐसे कर ले, क्योंकि आप अगर बिना उस साइकेट्रिक एंगल से अगर किसी को राय देंगे प्रॉब्लम सॉल्विंग में, तो आप वो सलाह देंगे जिस तरह से आप प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, या आप उसको ये कहोगे ये भी कोई प्रॉब्लम है यार, इसको प्रॉब्लम समझने की जरूरत नहीं है। अब मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ कैसे होता है। सपोज करिए कोई आदमी ऐसा है जिसको ये है कि यार मेरे को तो मार्केट में जाने से इसलिए परेशानी होती है गुमानपुरा में, वहां पे कि वहां बहुत भीड़ होती है और पार्किंग की जगह ही नहीं मिलती है, और मैं तो देखो साहब वाइफ के लिए बच्चों के लिए कोई शॉपिंग करने जाने, और पर्टिकुलरली दिवाली होली पे करने जाना हो, मैं तो नहीं जाऊँगा, और मेरे को अगर कोई भेज देता है तो मुझे बहुत इरिटेशन होती है। ये उसकी प्रॉब्लम है और उसको बहुत स्ट्रेस होता है इस चीज से, और वो कहता है साहब ये भी वो मना करो तो नखरे करते हैं और ये करते हैं। और कई बार कॉलेज के वैसे काम होते हैं जिनके लिए मार्केट में कोई चीज देखने जाना है, या अर्जेंट कॉलेज के लिए खरीदनी है, या कुछ भी है, वट एवर, सो ऐसा कुछ हो सकता है कई बार। अब इस प्रॉब्लम सॉल्विंग को एक आदमी तो ये कहेगा जो नॉन साइकेटिस्ट होगा, यार ये भी कोई प्रॉब्लम है, सब जाते हैं तो कोई बिरला है क्या, कोई निराला है क्या, ऐसे कह दिया उसको, होपलेस कर दिया, लेकिन उसकी तो प्रॉब्लम है। एक जना ये भी कह देगा अरे रे कुछ नहीं, तू तो जहाज है ना, और सुबह 10 बजे निकल जाना, 10 बजे ट्रैफिक कम होता है और 11 बजे दुकान खुलती है, सारे सामान ले आना, ये कर लेना। एक जना ये कह सकता है, लेकिन एक जो टेक्निकल या साइकेट्री या काउंसलर होगा वो कहेगा ठीक है कोई बात नहीं, आपको जो चीजें परचेज करनी होती हैं आप कंप्यूटर जानते हैं, वो आदमी कहेगा हाँ जानता हूँ सर, आप उस पर नेटवर्क चलाना जानते हैं, जानता हूँ सर, ऑनलाइन शॉपिंग जानते हैं, जानता हूँ सर, आपको बैंक के क्रेडिट कार्ड से उनसे पेमेंट करना आता है, आता है सर, तो आप वो उसको चीज बता देंगे कि ऐसे कर लीजिए कोई बात नहीं, इसमें आपका टाइम भी बचेगा, सब चीज बचेगी। सो दिस इज ए एग्जाम्पल कि प्रॉब्लम सॉल्विंग का मतलब ये होता है। अब मैं कहना चाह रहा हूं कि उस पेशेंट की दूसरी एबिलिटीज जो उसके अंदर हैं, उनसे उसको प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करनी है ये बताइए उसको। आप ये बताने की कोशिश मत करिए कि आप कैसे सॉल्व करते हैं, आपके अंदर तो एबिलिटीज आप सॉल्व कर लेते हैं। सो दिस इज द जॉब ऑफ साइकेट्रिस्ट और काउंसलर की प्रॉब्लम सॉल्विंग आपको वो ऐसे सिखाएगा। नाउ कम ऑन दी अवर टॉपिक अगेन, नाउ सेल्फ ऑब्जर्वेशन। सेल्फ ऑब्जर्वेशन का क्योंकि बहुत मेजर पार्ट है, वो पेशेंट पे डिपेंड करता है, और हम को डेली लाइफ में अगर इसको यूज करें, और हम थोड़े से भी स्ट्रेसफुल है तो यूज करें, तो इसमें कोई बुराई नहीं है, इसलिए मैं इस पार्ट को ले रहा हूँ थोड़ा सा डिटेल में। कीप ए डेली रिकॉर्ड ऑफ बिहेवियर। बिहेवियर इंक्लूड्स ओवर्ट बिहेवियरल रेस्पॉन्स एंड ऑल्सो मोर कोवर्ट कॉग्निटिव अफेक्टिव एंड फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्सेज लाइक स्पेसिफिक कोपिंग बिहेवियर लाइक अवॉइडेंस, कॉग्निटिव रेस्पॉन्स आई एम ओवरवेलम्ड एंड कांट डील इट राइट नाउ, नेगेटिव इमोशन एंजाइटी एंड डिप्रेशन, फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स इंक्रीजिंग स्वेटिंग हार्ट रेट और नोजिया। ये सब हमारे बिहेवियरल प्रॉब्लम्स होती हैं जो हम कई बार देखने को मिलती हैं हमारे अंदर। नाउ डायरी की जो मैंने बात की वो क्या है, एक एग्जाम्पल से हम समझेंगे और आपको बहुत अच्छा लगेगा कि चीज को कैसे हमें इंटरप्रेट करना चाहिए। नाउ इसके अंदर हम जो कॉलम बनाएंगे वो जैसे 1 2 3 4 कॉलम जैसे सपोज करिए बना लिए हमने। नाउ फर्स्ट कॉलम के अंदर हमने वो इवेंट है उसको ऐसा कैसा लिखेंगे हम, जैसे इसके अंदर एक इवेंट लिखी हुई है, अगले में हम उस इवेंट को मैं आपको पूरी पढ़ के बताऊंगा, आप इसको समझ लीजिए पहले। नाउ अगला है रेटिंग। रेटिंग में जैसे हम उसको नो स्ट्रेस अगर उसने दिया, कोई स्ट्रेस हमें नहीं दिया तो 0 देंगे, और अगर उसने अब तक हम जितना स्ट्रेस जानते हैं हमारे लाइफ में उसका सबसे ज्यादा स्ट्रेस दिया तो उसको हम 100 नंबर देंगे। तो वो इवेंट कहीं ना कहीं इनके बीच में आएगी, 0 से लेकर 100 के बीच में। उसके बाद हमारा बिहेवियर जो है वो थॉट का भी हो सकता है, थॉट के रूप में हो सकता है, फीलिंग्स के रूप में हो सकता है, फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स के रूप में हो सकता है, और एग्जैक्ट बिहेवियर जो आउटपुट होता है वो होता है। तो वो हम 4 हेडिंग में, या उनमें जो मान लीजिए कोई 3 ही चीज, 3 हेडिंग में लिख देंगे, 2 हेडिंग में, 2 में लिख देंगे, 1 में तो 1 हेडिंग में लिख देंगे, और कॉन्सिक्वेंसेज आउटकम क्या रहा लास्ट में वो लिखेंगे। इसके बाद हम साइकेट्रिस्ट का एक जॉब और होता है जो एक कॉलम अलग बढ़ता है, वो हमारी स्ट्रक्चरिंग के काम आता है, उस कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग के, वो हम जब थेरेपी लेते हैं जब बनाते हैं कॉलम, सेल्फ ऑब्जर्वेशन में तो इतना ही बनाना होता है। नाउ इवेंट क्या थी, ए माइनर ट्रैफिक एक्सीडेंट
I was hit from behind at a stoplight, hurt my back slightly, no damage to the car. ये मैं घर पे आने के बाद लिख रहा हूँ शाम को, so past tense में है ये. Brief description लिख दिया मैंने इवेंट का, और मैंने इसकी रेटिंग करी 70, कि भाई इसका मेरे को जो स्ट्रेस था वो 70 के आसपास रहा, 0 से लेके 100 की रेटिंग में. अब मेरा उस टाइम थॉट क्या था, उस टाइम जब वो इवेंट ही, सच थिंग्स ऑलवेज हैपेंस टू मी, आई एम गोइंग टू मिस मॉर्निंग मीटिंग एंड बॉस इज गोइंग टू एंग्री एट मी. फीलिंग क्या आई मेरे दिमाग में, फ्रस्ट्रेशन एंड एंग्शियस, फ्रस्ट्रेटेड हो गया और एंग्शियस हो गया. फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स क्या आया, जो कि हम नोट करते हैं, क्लेंचिंग ऑफ माई टीथ, स्टोमक चर्निंग. बिहेवियर क्या आया, स्टार्टेड शाउटिंग एट द ड्राइवर हु हिट मी एंड वेंट बैक टू माई कार, काम माई सेल्फ एंड वेट फॉर ट्रैफिक पुलिसमैन. कॉन्सिक्वेंस क्या हुए, आई वॉज एबल टू रीगेन कंट्रोल ओवर माई इमोशंस, द पुलिसमैन केम क्विकली एंड आई वॉज एबल मेक मॉर्निंग मीटिंग ऑन टाइम. ये सब मैंने लिख दिया. और इससे लिखने के ऐसे कई सारे, जब हम डायरी में ऐसी चीजें लिखेंगे तो हम खुद एक दिन ये तय कर पाएंगे कि कौन कौन सी जगह थी जहां पे हमने गड़बड़ बिहेवियर किया और ये हम ऐसे ठीक कर सकते थे. और ये लिखने से हमारे माइंड ऑलरेडी, हमारा माइंड फीडबैक से सीखता है, हमारे खुद के लिखे हुए फीडबैक से हमारा माइंड लर्न करेगा. नाउ हाउ सेल्फ ऑब्जर्वेशन इज इफेक्टिव, इट मेक्स इंडिविजुअल अवेयर ऑफ बिहेवियर विच दे यूजुअली फेल टू नोटिस. जैसे इस इवेंट में हमने लिखा, तो अब आप नोटिस कर पाएंगे जब आपने लिखा. तो सोशल एंजाइटी पेशेंट यूजेज अवॉइडेंस, अवॉइड करते हैं लेकिन उनको खुद को मालूम नहीं था हम ये क्या कर रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल इन ऑटोमेटिक फैशन, फॉर एग्जाम्पल रूटीनली रिफ्यूज इन्विटेशंस. वो रूटीनली इन्विटेशन को रिफ्यूज करेंगे, अवॉइडेंस करना है तो नहीं यार मैं जाता नहीं हूँ, मेरी आदत नहीं है ज्यादा जाने की. इन सबटल फॉर्म ऑफ अवॉइडेंस, पार्टी में जाएंगे लेकिन लिविंग पार्टी अर्ली. लाइफस्टाइल अरेंजमेंट में क्या करेंगे, काम अकेले करेंगे, फॉर एग्जाम्पल वर्क अलोन, सो दैट दे हैव वेरी फ्यू चांसेस टू कन्फ्रंट देयर फियर्स. सोशल एंजाइटी वाला पेशेंट यही तो ना, उसको गैदरिंग को फेस नहीं करना है, इसलिए अकेले काम करेंगे. बाय कीपिंग रिकॉर्ड्स इंडिविजुअल बिगिंस टू रिकॉग्नाइज दीज बिहेवियर्स एंड माइट चेंज टू मैनेज स्ट्रेस मोर इफेक्टिवली. अब हम सिंप्लीफाइड वे में आते हैं, ये टेक्निकल पार्ट हो पूरा हो गया था, और अब हम उस पर आ रहे हैं जो बिल्कुल सिंपल सिंपल टिप्स है उस पर आ गए हैं. ठीक है, सो सजेशन फॉर रिड्यूसिंग स्ट्रेस, ये सजेशंस हैं, जो भी आपके अप्लीकेबल हो वो करें, हम तो ये कहेंगे इनमें से सारे करिए. लगभग ये 10 to 12 सजेशंस हैं जो यूजुअली साइकेट्रिस्ट और काउंसलर आपको बोलेंगे हर जगह. फाइंड ए सपोर्ट सिस्टम, ऑलवेज एक सपोर्ट सिस्टम रखिए. फाइंड समवन टू टॉक अबाउट योर फीलिंग्स एंड एक्सपीरियंस. चेंज योर एटीट्यूड, फाइंड अदर वेज टू थिंक अबाउट स्ट्रेसफुल सिचुएशन. एक कॉमन कोट है जो आप सबने सुना होगा, लाइफ इज 10% What happens to us and 90% how we react to it. 90% problem हमारे reaction से create करते हैं हम. Be realistic, set practical goals for dealing with situations and solving problems. Develop realistic expectation of yourself and others. Suggestions for reducing stress में fourth point आपका आएगा, get organized and take charge. Being unorganized or engaging in poor planning often leads to frustration or crisis situation, which most always leads to feeling stressed. ये डायग्राम से क्लियर हो रहा होगा, स्टेप बाय स्टेप का जो फिनोमिना होता है. प्लान योर टाइम, मेक ए शेड्यूल, स्टेब्लिश योर प्रायोरिटीज, टेक वन स्टेप एट ए टाइम. माइंड इट, स्टेप टू स्टेप से पहले आपको प्रायोरिटीज तय करनी है. मींस आपको सीढ़ी अरेंज करनी है कि मेरे लिए पहली सीढ़ी कौन सी है और दूसरी सीढ़ी कौन सी है, तीसरी सीढ़ी कौन सी है. दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट व्हाइल वी आर टॉकिंग अबाउट टेक वन स्टेप एट ए टाइम. नाउ फिफ्थ पॉइंट इज स्लो डाउन, नो योर लिमिट्स एंड कट डाउन. कट डाउन मीन्स आपके पास बहुत सारे टास्क हैं, जो मैंने कहा था ना टू डू लिस्ट होती है, जैसे उसमें खूब सारे टास्क ऐसे होते हैं जो जरूरी नहीं है या आज के लिए जरूरी नहीं है, कम से कम उनको कट डाउन कर दीजिए. बी रियलिस्टिक अबाउट वॉट कैन अकम्प्लिश इफेक्टिवली ईच डे. हर एक दिन का टास्क बनाइए कि एक दिन में कितना किया जा सकता है, उसके लिए रियलिस्टिक रहिए. मॉनिटर योर पेस, हर इंसान की एक चलने की या काम करने की या किसी चीज की एक पेसिंग होती है, अपनी पेसिंग को पहचानिए और उस पेसिंग के अकॉर्डिंग चलने की कोशिश करिए. सो और वो धीरे धीरे आपको आ जाएगा फिर कि मेरी एक दिन की लिमिट कितनी है, एक वीक की लिमिट कितनी है. जैसे 5 डे वीक अगर कोई आदमी करना चाहता है तो उसके लिए 5 डे वीक हो जाएगा, और
मेरे को साल का अगर टास्क बनाना है तो भाई साल में मेरे लिए इतने वर्किंग डेज होंगे, इतने मेरे एंजॉयमेंट के डेज होंगे, इतने मेरे ट्रेवलिंग के होंगे, इतने मेरे ये होंगे, तो हिसाब से आपने टास्क बनाता है, फाइनेंशियली बनाता है, घर में क्या करना है वो भी बनाता है, कैरियर में क्या ग्रोथ करनी है उसके भी बनाता है। पुअरली डन टास्क कैन लीड टू एडेड स्ट्रेस। एक तो हमारे पास पहले से स्ट्रेस था कि ये काम करना है, और अगर उसको पुअरली अगर हम करेंगे तो उस स्ट्रेस में एक स्ट्रेस और ऐड हो जाएगा। नाउ ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आजकल की लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लोग दूसरों से काम करने में ज्यादा विश्वास रखते हैं आजकल। कुछ मैं सबके लिए नहीं कहूंगा, लेकिन जो कई ऑफिस में ऐसा होता है कि कई लोग जानबूझ के, लेमेन वर्ड है, कि थोड़े ऐसे बने रहते हैं जैसे उनको काम आता ही नहीं है। ये बेसिकली ज्यादा क्लरिकल स्टाफ पे ज्यादा लागू होता है, खैर, कि उसको काम आता नहीं है तो ऑफिसर क्या करेगा, उसी को काम देगा जो पहले जिसने अच्छा काम किया है, ज्यादा काम उसी को देगा, और वो कहेगा यार आप कर लोगे, फिर वो अगर कहेगा भी बेचारा कि साहब उसको दे दो, अरे वो नहीं कर पाएगा, उसकी एबिलिटी नहीं है। अब वो आदमी सोचता है यार तनख्वाह तो वो बराबर लेता है, मैं भी बराबर लेता हूँ, उसको क्यों नहीं काम देते हैं। तो ऐसे में ये है कि लर्न टू से नो, लेकिन ये जो नो है इसके कहने के वेज अलग अलग हैं। बॉस को कहना तो अलग तरह से कहना है, वही अगर प्राइवेट सेक्टर में है तो बहुत अलग तरीके से कहना है, गवर्नमेंट जॉब में तो अलग तरीके से कहना है, बिजनेस में तो अलग तरीके से कहना है, वाइफ को कहना तो अलग तरीके से कहना है, बच्चों को कहना तो अलग तरीके से कहना है, स्टूडेंट्स को कहना तो अलग तरीके से कहना है। सो वो नो जो है वो कैसे कहना है, दैट इज ए आर्ट। नाउ लर्न टू पिक एंड चूज विच थिंग्स यू विल से यस टू एंड विच थिंग्स यू विल नॉट। प्रोटेक्ट योर सेल्फ बाई नॉट अलाउिंग योर सेल्फ टू टेक ऑन एवरी रिक्वेस्ट और अपॉर्चुनिटी दैट कम्स योर वे। हमारे को हर अपॉर्चुनिटी, जैसे मैंने कहा था ना कि आप पॉजिटिव वे में लेंगे कि ये मेरे को अपॉर्चुनिटी मिली है, वो पॉजिटिव वे हो सकता है, बहुत अच्छी बात है पॉजिटिव में लें, लेकिन हर एक अपॉर्चुनिटी को नहीं लेना, क्योंकि अगेन उसमें राइडर यही है कि आपकी एक डेली काम करने की कैपेसिटी भी तो, अल्टीमेटली योर टाइम इज डिवाइडेड इन ब्रैकेट्स फॉर फैमिली ऑल्सो, फॉर सोशल लाइफ ऑल्सो, फॉर वन टाइम विद आई विल कम ऑन इन नेक्स्ट स्लाइड्स, मी टाइम ऑल्सो, जो अपने लिए टाइम होता है, आपका फिजिकल वर्कआउट का टाइम भी होना चाहिए आपके पास में, तो वो सब टाइम को, नींद का टाइम भी एक होता है, खाना खाने का भी टाइम चाहिए आपको, वो सब चीजें को मैनेज करते हुए आपके पास जो टाइम है उसमें आप कितने काम कर सकते हैं, दैट इज योर लिमिट। उसको पहचानिए, उसके बियॉन्ड कोई काम मिलता है या जिस काम को आप जानते नहीं है उसको नो करना सीखिए, और हर चीज को अपॉर्चुनिटी नहीं लेना है। नाउ टेक गुड केयर ऑफ योर सेल्फ, खुद का ध्यान रखिए, क्योंकि अल्टीमेटली उन प्रॉब्लम को सॉल्व कौन कर रहा है, आप ही तो कर रहे हैं, दूसरे लोग तो आपको सिर्फ हेल्प कर रहे हैं या बता रहे हैं कैसे करना है, साइकेट्री के पास जाएंगे तो वो आपको हेल्प आउट करेगा, आपकी एबिलिटीज बताएगा आपको, बट करनी तो आपको ही अल्टीमेटली। तो जब आपको करनी है तो खुद की केयर अच्छी करिए, बिकॉज यू आर द की पर्सन टू डील विद ऑल स्ट्रेस। सो ईट प्रॉपरली, गेट रेगुलर रेस्ट, कीप ए रूटीन, अलाउ योर सेल्फ टू डू समथिंग यू इंजॉय ईच डे। नाउ टेक ब्रेक्स, गिव योर सेल्फ मी टाइम, जो मैंने कहा था ना अगली स्लाइड में आएगा मी टाइम, एटलीस्ट टेक फ्यू शॉर्ट ब्रेक्स ड्यूरिंग योर बिजी डे, छोटे छोटे ब्रेक लीजिए, लेकिन वो बहुत तरह से हेल्प करते हैं आपको, आपकी फिजिकली भी हेल्प करते हैं आपको। जैसे मैं छोटा सा पॉइंट बताऊं, किसी का सिटिंग जॉब है, अगर वो लॉन्ग टाइम तक सिटिंग करेगा एक ही पोस्चर में या कंप्यूटर पे काम करेगा, तो उसको दो तीन चीजें तो माइंड के अलावा भी जरूरी बता रहा हूँ आपको, जैसे आंखों के ऊपर स्ट्रेन इतना पड़ेगा कि ड्राई आई की प्रॉब्लम देगी, क्योंकि कंप्यूटर पर लगातार देखेगा तो आई ब्लिंक करना भी उसका माइंड भूल जाएगा, जो कि ऑटोमेटिक फिनोमेना है, लेकिन वो भूल जाएगा माइंड उसको करना। और वेरिकोज वेन एक होता है जिसके अंदर हमारी पैरों की वेन्स हैं वो फूल जाती हैं, उनके अंदर खून नीला नीला बाहर वो दिखने लग जाती हैं, और वो कई बार बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाती हैं, कई बार फटना डर भी रहता है, कई बार उनकी सर्जरी करनी पड़ती है। तो ये तो फिजिकल एलिमेंट्स हैं जो लॉन्ग सिटिंग के कारण हो जाते हैं, बिना ब्रेक लिए लंबे टाइम काम करने जाते हैं, लेकिन साइकेट्रिक माइंड वाइज भी ये है कि हमारे जो माइंड की जो काम करने वाली मैकेनिज्म है वो होती है न्यूरो ट्रांसमीटर, जो कि एक सर्किट से दूसरे सर्किट पे न्यूरो ट्रांसमीटर ट्रांसमिट होते हैं, और उनसे ही वो सारे मैसेंजर ट्रांसफर होते हैं, माइंड एक कोऑर्डिनेटेड वे में काम करता है। अब वो आप मानिए कि एक जगह से न्यूरो ट्रांसमीटर दूसरे मैसेज ले जा रहा है, तो वो एक पर्टिकुलर टाइम के बाद तो एग्जॉस्ट हो जाएगा ना, उसको रिसाइकिल करने के लिए पूरे दिन में तो माइंड क्या बेसिकली नींद लेके रिसाइकिल कर लेता है, लेकिन इन बिटवीन भी वो न्यूरोट्रांसमीटर अबंडेंट मात्रा में अवेलेबल रहे एट दैट एंड वेयर, वहां से जहां से उनको फायरिंग करनी है, तो शॉर्ट ब्रेक लीजिए। और माइंड में अलग अलग डेफिनेटली, अब मैं खैर थोड़ा गहरे में चला जाऊंगा, माइंड के भी अलग अलग एरिया होते हैं, मैथमेटिकल एरिया माइंड का अलग होता है, आर्ट का अलग होता है, वो अलग होता है, उनके अंदर सबके अंदर न्यूरोन्स की फायरिंग अलग अलग रहती है। तो अगर आप उस टाइम को ब्रेक देके दूसरा कोई लेजर टाइम देंगे तो नो डाउट उस टाइम भी माइंड का कार्य कर रहा है, लेकिन आपका वो जो कॉलम जिससे आप काम कर रहे थे उसको ब्रेक मिल जाएगा आपके उस माइंड के। ऐसे तो नींद में भी सपने लेते हैं, माइंड एक्टिव रहता है,
लेकिन आपकी जो रूटीन लाइफ है उससे आपको ब्रेक मिल जाता है। सिमिलरली डे टाइम के ब्रेक है। एक ये भी कहा जाता है कि डे टाइम में अगर, लेकिन उसमें एक राइडर है कि दिन में 2 बजे से पहले अगर आप एक लाइट नैप ले सकते हैं, शॉर्ट नैप ले सकते हैं, नैप कैसे तो खैर शॉर्ट स्लीप को कहते हैं, तो वो आपको बहुत रिफ्रेशिंग होती है आपके लिए और एनर्जी वापिस रिचार्ज कर देती है आप। तो कई बार ऑफिस में कई जगह होती है फैसिलिटी ऐसी कि आप कहीं एक इजी चेयर पे बैठ के छोटी सी नैप ले सकते हैं, पेंट्री में या कहीं भी बैठ करके, या कोई आपका सेमिनार रूम है जो काम नहीं आ रहा है तो आप जाके वहाँ 10 मिनट चेयर पे पीछे सिर करके और चुपचाप आंखें बंद करके बैठ जाइए, और बहुत अच्छा आपको रिफ्रेशिंग एक नैप अगर आ गई तो आपका जो सेकंड स्पेल होगा डे टाइम का उसमें बहुत अच्छा काम कर पाएंगे आप। नाउ गेट रेगुलर एक्सरसाइज। एक्सरसाइजिंग रेगुलरली कैन हेल्प रिलीव सम सिम्टम्स ऑफ डिप्रेशन एंड स्ट्रेस एंड हेल्प अस टू मेंटेन अवर हेल्थ। सबको ये तो पता है कि भाई स्ट्रेस, फिजिकल एक्सरसाइज करने से हमारी फिजिकल हेल्थ है वो अच्छी रहती है, बट ये बहुत कम लोगों को मालूम होता है या बहुत कम लोग इसको समझ पाते हैं कि भाई इसका क्या 1 सेकंड उधर चल रहा है डोंगल, ठीक है, मेरे मेरे फोन से चल रही है, बच्चे ने थोड़ा सा कुछ पूछा था, सॉरी। नाउ एक्सरसाइज जो है वो बेसिकली हमारा जो जॉइंट मूवमेंट होता है उससे हमारी बॉडी के अंदर जो न्यूरो हॉर्मोन्स कहिए या केमिकल्स कहिए, जो ऐसे सीक्रेट होते हैं वो हमारे स्ट्रेस को, डिप्रेशन को, एंजाइटी को अप टू 30% तक कम कर देते हैं। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ एक्सरसाइज इन साइकेटिक प्रॉब्लम्स और रादर इन स्ट्रेस मैनेजमेंट। नाउ गेट ए हॉबी, डू समथिंग डिफरेंट। मैंने कहा था ना माइंड का एक कॉलम रेस्ट करेगा तो दूसरे, माइंड खाली तो नहीं रह सकता ना बेचारा, तो दूसरे कॉलम को आप कुछ कराइए। तो वही है गेट ए हॉबी, डू समथिंग डिफरेंट, जो आप कर रहे थे उससे कुछ डिफरेंट करिए। फॉर ए बैलेंस लाइफ स्टाइल प्ले इज एज इंपॉर्टेंट एज वर्क। खेलना ही बहुत जरूरी है, खेलना कई तरह का हो सकता है, बच्चों के साथ खेलें, आप कुछ भी खेलें, ऑफिस में है तो कुछ कलीग के साथ छोटे छोटे गेम्स होते हैं जो आप आराम से वहां खेल सकते हैं 10-15 मिनट के लिए। नाउ सजेशंस फॉर रिड्यूसिंग स्ट्रेस, इसका 11वां पॉइंट है लाफ, यूज ह्यूमर। बहुत सारे लोग होते हैं जो बातों बातों के अंदर कई बार ऐसी अच्छी बातें कह देते हैं जो एक लाइट नोट पे ले जाती हैं हमें और अच्छा हमारा मूड कर देती हैं। डू समथिंग फन एंड एंजॉयबल सच एज सीइंग ए फनी मूवी, लाफिंग विद फ्रेंड्स, रीडिंग ए ह्यूमरस बुक और गोइंग टू कॉमेडी शो। आजकल टीवी पे कॉमेडी शो भी खूब अच्छे आते हैं, कुछ भी नहीं है तो वो देख सकते हैं हम लोग। नाउ लर्न टू रिलैक्स, डेवलप ए रेगुलर रिलैक्सेशन रूटीन, ट्राई योगा, मेडिटेशन और सम सिंपल क्वाइट टाइम। कई लोग कहते हैं साहब मुझे तो योगा भी नहीं आता ना मैं कर पाता हूँ, कई लोग कहते हैं मेडिटेशन नहीं कर पाता हूँ साहब, वो तो ध्यान तो मेरा लगता ही नहीं है, मेरे तो एंजाइटी थॉट इतने चलते हैं। तो कोई बात नहीं, आप चुपचाप आंखें बंद करके क्वाइट टाइम यूज कर लीजिए, दैट इज सब मोस्ट सिंपलेस्ट। नाउ रिलैक्सेशन एक्सरसाइज को हम कैसे कहेंगे, डीप ब्रीदिंग। इट इज मोस्ट कॉमन एक्सरसाइज जो आजकल अलोम विलोम के नाम से भी कई तरह की वैरायटी आ गई है इसकी, बाकी बेसिक तो ये डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज ही है कि आप गहरा सांस अंदर लीजिए और गहरा सांस वापस धीरे धीरे छोड़िए, और फिर उसको कई बार ये भी कर सकते हैं कि थोड़ी देर रोक के देख सकते हैं। जैसे आजकल कोविड के टाइम में ये बताया जा रहा है कि भाई 30 से 40 सेकंड अगर आप सांस को रोक सकते हैं और ये एक्सरसाइज आप फ्रिक्वेंटली करिए, यस इट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन कोविड टाइम। लंग को अगर हेल्दी रखना है तो हमें डीप ब्रीदिंग इस टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे हमारा लंग पूरा खुल जाएगा। नॉर्मली हम क्या है हमारे लंग की 1/3 कैपेसिटी यूज करते हैं, बाकी हमारी एल्वियोलाई है वो लगभग कोलैप्स रहती हैं, तो वो उनमें इलास्टिसिटी मेंटेन रहे, वो फंक्शनल रहे, उनके अंदर सीक्रेशन से वो कोलैप्स नहीं हो जाए, इसलिए डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज कम से कम दिन में 3 बार, ये खड़े खड़े बैठे बैठे कहीं भी कर सकते हैं, इवन आप कार चलाते चलाते भी कर सकते हैं, ठीक है। तो गहरा सांस लेना छोड़ना है, हाँ सांस को अगर रोकना है तो रोकने वाली एक्सरसाइज आप तभी करें जब आप क्वाइटली बैठे हो, ड्राइविंग टाइम या उस टाइम नहीं करें, ठीक है। और जितना इजीली रोक सकते हैं उतना ही करिए, उसको ज्यादा नहीं करिए। इसी के अंदर मैं एक चीज और ऐड करना चाहता हूँ आपको कि एक प्रोन पोजिशन होती है, जो मैं कोविड की बात चल गई तब ये बात आई है रिलैक्सेशन एक्सरसाइज वाली, कि उल्टा सोइए थोड़ी देर के लिए या कुछ देर के लिए या करवट लेके सोइए, इससे हमारे लंग्स के जो बेस पार्ट होते हैं वो ओपन रहते हैं और वो उनके अंदर सबसे ज्यादा पानी जमने की या मतलब एटिलेक्टेसिस कहते हैं मेडिकल में, तो लंग्स सॉलिड हो जाता है वहां से, एल्वियोलाई एयर पार्ट खत्म हो जाता है, तो वो नहीं होगा आपको, तो आपका लंग्स एट मैक्सिमम अवेलेबल रहेगा आपके लिए हमेशा। तो मान लीजिए कोविड किसी को हो भी गया, ना जाने भगवान, भगवान न करे हो कभी, तो उसके अंदर हमारे लंग्स का बेसिकली यही तो होता है ना कि कुछ पार्ट
जो आजकल आता है ना सिटी स्कोरिंग, सिटी स्कैन में उसमें स्कोरिंग आई है साफ सीवियरिटी की, तो वो बेसिकली आपके निमोनिया होता है कोविड का, और उसके कारण फाइब्रोसिस होती है बाद में। वो फाइब्रोसिस हो गई, वो लंग आपका बेसिकली ब्रीदिंग के लिए उतना फंक्शनल नहीं रहा जितना आपका बाकी लंग जो नॉन अफेक्टेड है वो है, उधर से ऑक्सीजन एक्सचेंज कम हो जाएगा। तो इससे हमारे लंग्स का अगर हम 100% पार्ट वाइबल रख पाए, तो अगर मान लीजिए कोई कोविड के कारण हमारा 5% 10% लंग फाइब्रोसिस में कन्वर्ट भी हो गया, तो हमारे पास 90% लंग अवेलेबल है, क्योंकि एक आदमी एक लंग से भी काम चलता है जिंदगी भर, इतनी कैपेसिटी होती है। पर उस लंग को वाइबल रखिए थ्रू आउट लाइफ। तो डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज हमें मेंटल पीस तो देती देते हैं, स्ट्रेस कम करते हैं, लेकिन साथ ही साथ में एक बहुत अच्छी नोवेल चीज है। और आप देखिए आने वाले जमाने में पॉल्यूशन और ये सब बढ़ रहा है ना, इससे आने वाले जमाने में रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी, तो इसमें डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज बहुत हेल्पफुल है, जो आपके पूरे लंग्स को हेल्दी रखने में हेल्प करेगी। डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज टेक्निकली हेल्प कैसे करती है वो थोड़ा सा बता दूं, क्योंकि टेक्निकल पर्सन है अपन सब। हमारी जो हार्ट बीट होती है और ब्रीदिंग होती है, ये दोनों, और जैसे हमें कई बार पसीना आ जाता है अपने आप कोई स्ट्रेसफुल चीज में, ये ऑटोमेटिक फिनोमेना होता है बेसिकली। लेकिन इन तीनों के अंदर एक चीज ऐसी है जिसको हम वॉलंटरली भी कंट्रोल कर सकते हैं, और ये तीनों ऑटोमेटिक चीजें एक साथ जुड़ी हुई है, लेकिन कहीं ना कहीं आपस में इनका सिंक्रोनाइजेशन है आपस में। वो क्या है? ब्रीदिंग। आप हार्ट रेट को कभी भी खुद कंट्रोल नहीं कर सकते। अगर आपकी हार्ट बीट किसी एंजाइटी में बढ़ गई तो बढ़ी गई, वो उस टाइम वो अपने आप ही कम होगी, आप सोच के नहीं कर सकते उसको। या मैं अभी 1 मिनट में साहब 60 कर लूँ, मेरे 1 मिनट में 80 कर लूँ, ऐसा नहीं कर सकते आप। स्वेटिंग अगर आपको हो रही है तो हो रही है, आपको नहीं कर सकते। तो जो साइकेटिस्ट होता है वो बेसिकली आपकी हार्ट रेट और पल्स रेट और स्वेटिंग आपके पथाथी थैली पे हाथ लगा के समझ जाता है कि अभी एंग्जियस है या नहीं है। बस इतना कि आपको कोई थायराइड की प्रॉब्लम, हाइपर थायरॉयडिज्म या ऐसी प्रॉब्लम नहीं हो, अदरवाइज वो आपको फट से समझ लेगा कि भाई हाँ ये एंग्जियस रिएक्शन आ रही है। तो अब डीप ब्रीदिंग का, इस ब्रीदिंग का फायदा क्या होता है हमें स्ट्रेस मैनेजमेंट करने में? टेम्परेली सपोज करिए आप कोई एग्जाम ही दे रहे हैं और उस टाइम एकदम अचानक आपको घबराहट होगी, कैसे मैनेज करेंगे? तो ये तीनों चीज हो जाएंगी, आपकी हार्ट बीट बढ़ जाएगी, रेस्पिरेटरी रेट बढ़ जाएगी उसको आज, हालांकि आप नोटिस नहीं कर पाते, हार्ट को तो आराम से नोटिस कर लेते हैं, और आपके पसीना भी आएगा थैलियों में। अब आप क्या कर सकते हैं इनमें से? ब्रीदिंग को आप कंट्रोल कर सकते हैं वॉलंटरीली भी। तो आप जब 1 मिनट के अंदर जहां 30 सांस पर मिनट ले रहे थे या 22 ले रहे थे, उसको आप 16 पे ले आएंगे या 10 पे ले आएंगे, तो आपने सांस की स्पीड कम करी, तो उसके साथ रेस्पिरेटरी रेट के साथ आपका हार्ट रेट और वो भी सिंक्रोनाइज करने की कोशिश करेगा, तो उसकी पेसिंग कम होगी, तो वो लो डाउन हो जाएगा। तो आपकी जो हार्ट रेट या पल्स रेट आपकी 100 से ऊपर चल रही थी, वो 80 पे आने की कोशिश करेगी खुद, क्योंकि उसको ब्रीदिंग के साथ मैचिंग करनी है, सिंक्रोनाइज करना है अपने आप को। सो इन दिस वे डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज हेल्प टू मैनेज स्ट्रेस इमीडिएटली। जैसे आप कोई सिचुएशन में है जहां पे आपको अचानक स्ट्रेस रिएक्शन आ गई, तो ये एक एक्सरसाइज ऐसी है जो आप खड़े खड़े बैठे बैठे कहीं भी कर सकते हैं। सो इट हैव ए ग्रेट इंपॉर्टेंस डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज, कि ये आपको लॉन्ग टर्म बेनिफिट करती है, फिजिकल बेनिफिट भी देती है, लंग को हेल्दी करने में बेनिफिट देती है, और आपको स्ट्रेस को इमीडिएट मैनेजमेंट करने में भी कुछ हेल्प करती है। नाउ एक चीज है विजुअलाइजेशन। विजुअलाइजेशन इज ए नाइस वे ऑफ गिविंग अवर माइंड एंड बॉडीज ए मिनी वेकेशन। ये अगली स्लाइड में आपको दिखाऊंगा क्या है इसका, बताऊंगा इसके बाद, है ना। मसल रिलैक्सेशन, ये भी अगली स्लाइड में बताऊंगा क्योंकि ये टेक्निकल टर्म है। और गेम्स आप सब जानते हैं, और साइकिलिंग आप सब जानते हैं। नाउ इमेजरी, जो मैंने पिछली स्लाइड में बोला था आपको विजुलाइजेशन, ये क्या है? इमेजरी इज ए नेचुरल येट स्पेशल वे ऑफ थिंकिंग दैट इन्वॉल्व अवर सेंसेस। इमेजरी इज ए टाइप ऑफ थिंकिंग दैट हैज पर्टिकुलरली स्ट्रॉन्ग इफेक्ट ऑन अवर इमोशंस। इमेजिन ए रिलैक्सिंग इमेज ऑफ नेचर एंड नोटिस द फीलिंग दैट कम्स विद द इमेज। कई बहुत सारे लोग देखा होगा आपने, लैपटॉप पे एक नेचुरल सीनरी लगा के रखते हैं, कई लोग अपने ड्राइंग रूम में लगा के रखते हैं, तो ये आपको बेसिकली सुकून देती है। कई लोगों के जैसे घर में डाइनिंग रूम छोटा होता है, तो वो लोग क्या करते हैं, जो एक सामने वाली दीवार है उसके ऊपर पूरा एक ऐसा नेचुरल सीन बनाते हैं, जैसे विंडो से आपको बहुत सारे पेड़ और वो सब दिख रहे हैं, गार्डन का व्यू दिख रहा है, और इतना अच्छा बनवाते हैं उसको, लिटरली आपको ये नहीं लगता वो दीवार, ऐसा लगता है आप कोई 3D व्यू बाहर देख रहे हैं कोई। तो वो बेसिकली आपको एक फीलिंग देता है बहुत अच्छी आपके अंदर, बहुत अच्छे रिलैक्सेशिंग जो इमोशंस होते हैं या फेज होता है वो क्रिएट करता है आपके अंदर। नाउ प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन क्या है? प्रोग्रेसिव वर्ड से क्लियर है कि पूरी बॉडी की मसल्स को एक साथ नहीं करना है, ग्रुप ऑफ मसल्स के साथ करना है। जैसे एक बार लेफ्ट हैंड की कर ली, लेफ्ट हैंड में भी सिर्फ फोर आर्म की कर ली, फिर आर्म की कर ली, फिर राइट हैंड की आर्म की कर ली, फिर फोर आर्म की कर ली, फिर नेक की बैक कर ली, नेक की आगे कर ली, बैक ऑफ दी चेस्ट का एरिया कर लिया, फिर आगे का कर लिया, एब्डोमिनल पार्ट कर लिया, लेग्स का कर लिया, और ऐसे धीरे धीरे ग्रेट टो तक चले जाएंगे हम, ठीक है ना। इवन अपनी जो जिन मसल से अपन खाना चबाते हैं, मैसेटर मसल्स बोलते हैं, उनको रिलैक्स कर सकते हैं। कई लोग जो हेड के ऊपर मसल्स होती हैं उनको भी कॉन्ट्रैक्ट करके और लूज करके सीख सकते हैं। हम ये करते कैसे हैं? इट बिगिंस बाय टेंसिंग ईच मसल ग्रुप बट विदाउट स्ट्रेनिंग देम। टेंस करना है लेकिन स्ट्रेन नहीं करना है, ध्यान रखिए। एंड देन सडनली रिलीजिंग द टेंशन, यू विल फील दैट मसल इज रिलैक्स्ड।
वो मसल्स का ग्रुप है वो रिलैक्स हो जाएगा आपका। सो सडनली टेंस करना है, स्ट्रेनिंग नहीं करना है, और सडनली उसको ढीला छोड़ देना है। सॉरी, इसमें एक ये है कि मसल को टेंस आपको शुरू भी कर सकते हैं आप और सडनली भी कर सकते हैं, लेकिन कोशिश ये करिए कि सडनली नहीं करिए, धीरे धीरे करिएगा, वो ज्यादा ठीक रहता है। क्योंकि यंग पीपल तो सडनली कर सकते हैं, लेकिन जो थोड़ी एजेड लोग होते हैं वो अगर सडनली करेंगे तो उनमें कई बार स्पाज्म हो जाता है। इसलिए मैंने दोनों बहुत चीज बोली है। इफ यू आर फिजिकली एक्टिव आप सडनली भी कर सकते हैं, लेकिन इफ यू आर नॉट फिजिकली मोर एक्टिव देन धीरे धीरे टाइट करिए मसल्स, ठीक है। नाउ अदर हेल्दी वे टू रिलैक्स एंड रिचार्ज आर, ये सिंपल है खैर, बट याद रहने चाहिए, इसलिए एक लेक्चर का पार्ट हो जाता है, इसलिए मैंने लिस्ट बनाई है ये। गो फॉर ए वॉक, स्पेंड टाइम विद नेचर, कॉल ए गुड फ्रेंड, मैंने वर्ड बोला है या गुड फ्रेंड, वो ध्यान रखिए। कई फ्रेंड ऐसे होते हैं जो आते ही बताएंगे आज तो कोविड से ना वहाँ हॉस्पिटल 4 लोग मर गए, आज तो कोटा में इतने लोग पॉजिटिव आए हैं और आपको कोविड से पहले डर लगता है, तो ऐसे फ्रेंड को मत कॉल करिए आप, ठीक है। टेक ए लॉन्ग बाथ, वार्म कप ऑफ कॉफी और टी, प्ले विद ए पैट, बहुत सारे लोग आजकल पैट पालते हैं और वेस्टर्न कल्चर में बहुत कॉमन है ये चीज। वर्क इन योर गार्डन, ये पैट क्यों बोला है, क्योंकि पैट बेसिकली आपको स्ट्रेस बहुत कम टाइम होता है कि आपको स्ट्रेस देगा, वो मोस्टली आपके अंदर पॉजिटिव इमोशंस क्रिएट करने की कोशिश करेगा, आप खुश नहीं तो भी आपको खुश करने की कोशिश करेगा वो। वर्क इन योर गार्डन, टेक ए गेट ए मसाज, कर्ल अप विद ए गुड बुक, लिसन टू म्यूजिक, वॉच ए कॉमेडी। नाउ बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो स्ट्रेस को नेगेटिव वे में कूप अप करने की कोशिश करते हैं, नेगेटिव मेथड्स होते हैं जो, उनको अवॉइड करना है हमें। जैसे सेल्फ मेडिकेशन, बहुत सारे लोग होते हैं जो दुकान से एल्प्राजोलाम खरीद के खा रहे हैं, नींद नहीं आ रही, स्ट्रेस मैनेजमेंट करने के लिए खा रहे हैं। अब आप ताजुब करेंगे, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, टेक्निकल पर्सन है इसलिए। तो हमारे पास जब पेशेंट आता है कई बार ये सेल्फ मेडिकेशन वाले, 30 एल्प्राजोलाम गोली एक दिन खा रहा है बंदा रात को और फिर भी नींद नहीं आ रही, फिर हमारे पास आता है साहब अब नींद नहीं आती। अब साइकेट्रिस्ट क्या करेगा भाई, जो डोज हम लिखते हैं एल्प्राजोलाम की उससे वो ऑलरेडी 30 टाइम्स ज्यादा खा रहा है, तो हम कौन सी मेडिसिन देंगे उसको फिर, क्योंकि उस आदमी ने अपना स्ट्रेस मैनेजमेंट करने के लिए न तो ये नॉन फार्मोलॉजिकल ट्रीटमेंट डिस्कस कर रहा हूँ आपसे, फार्मोलॉजिकल में तो वो होता है जो उनमें मेडिसिन देते हैं, और बाकी जितने मेथड होते हैं उनको हम मेडिकल भाषा बोलते हैं नॉन फार्मोलॉजिकल मेथड्स। मैं अभी आपके साथ जो बात कर रहा हूँ सारे नॉन फार्मोलॉजिकल बात कर रहा हूँ, तो नॉन फार्मोकोलॉजिकल मेथड साथ में यूज करते आप और स्ट्रेस कम करने की बेसिक मेडिसिन जो दूसरी होती हैं वो यूज करते, रादर यूजिंग द स्लीपिंग मेडिसिन, तब जाके चीज होती। हालांकि इसका भी मैनेजमेंट करते हैं हम, वो इस लेक्चर का विषय नहीं है इसलिए वो डिस्कस नहीं करूंगा मैं, लेकिन सेल्फ मेडिकेशन का आपको एक एग्जाम्पल बताया कि कितने कितने लोग कैसे कैसे खाते हैं। यूजिंग ड्रग्स और अल्कोहल, ड्रग्स में आपने देखा होगा हड़ौती के अंदर स्मैक का बहुत तगड़ा चलन है यहाँ पे। मेरे पास पेशेंट आया और आकर के मेरे को जेब से निकाल के दिखाता है कि साहब ये 10,000 की स्मैक है और ये मुझे डेली लेनी पड़ती है। मैंने कहा 10,000 की, बोले हाँ साहब। मैंने कहा लाते कहाँ से हो, बोले यही तो मुसीबत, अभी तो आपसे ट्रीटमेंट लेने आया हूँ। अब आप इमेजिन करिए कि 10,000 की स्मैक अगर एक दिन में पीनी पड़ रही है उस आदमी को, उसकी इनकम हालांकि खैर बिजनेस के कारण बहुत अच्छी थी, बिजनेस ऐसा है जो कि सेल्फ रिटर्निंग है, उसके अंदर उसको ज्यादा नहीं करना पड़ता है, लेकिन आप सोचिए उसकी तो अगर ये ऐसे ही लेता रहा तो सारे सब कुछ बिक जाएगा उसका तो। सेल्फ इंजरी, बहुत सारे लोग आपने को देखने को मिला, बहुत सारे नहीं कहूंगा मैं, कम लोगों को देखने को मिलता है ऐसा कि कई लोग स्ट्रेस के अंदर सेल्फ इंजरी करते हैं। अगर आपने देखा हो कुछ केसेस को, मैं अभी फोटो नहीं लाया, मेरे फोल्डर में मिली नहीं, वरना फोटो होते हैं कुछ पेशेंट्स के हाथों की हमारे पास, उसके अंदर वो ब्लेड से कट कर लेते हैं सुपरफिशियल। कई लोग आपने देखा होगा स्ट्रेस के अंदर अपने आप को थप्पड़ मारते हैं, कई लोग अपने बाल नोच लेते हैं, बाल उखाड़ लेते हैं, कई तो बाल खा भी लेते हैं, जिसको ट्राइकोटिलोमेनिया कहते हैं। तो ये सेल्फ इंजरियस बिहेवियर होते हैं, और इसका एक्सट्रीम जो बिहेवियर होता है वो तो आपको सबको मालूम है, सुसाइडल अटेम्प्ट और सुसाइड, कंप्लीटेड सुसाइड, आदमी अपने आप की आत्महत्या कर लेता है। तो ये सेल्फ इंजरियस जो पार्ट है ये बेसिकली एक, मैं आपको थोड़ी सी बात में उसमें समझाऊंगा कि ये क्यों आदमी करता है, क्यों बार बार करता है, वो थोड़ा सा मखाने की कोशिश करूंगा। जैसे आपने कई बार एक गांव में किसी मदर को देखा होगा, बच्चा बहुत ज्यादा परेशान करता है और मम्मी के बहुत सारे काम होते हैं, तो छटाक से 2 झापड़ जड़ देती है बच्चे के, और बच्चा थोड़ी देर तो रोता है, उसके बाद अचानक सो जाता है, माँ को पता ही नहीं चलता बच्चा कब सो गया। ये क्यों होता है, इस एग्जाम्पल समझ में आएगा आपको। बेसिकली होता क्या है, जो इंजरी हम जब भी कोई हमारे बॉडी के ऊपर करते हैं तो हमारे माइंड के अंदर, अंदर हमारे माइंड के अंदर आप सोचिए ओपियोइड जो अफीम जैसी चीज होती है वो सीक्रेट होती है, और वो हमें उस पेन से रिलीफ भी दे देती है, उसका बेसिक काम तो पेन से रिलीफ देना होता है, और उसके कारण जो नशा आएगा उसे नींद ले जाती है।
ये जो मैकेनिज्म होती है ये लोगों को पता तो नहीं होती है, लेकिन वो एक्सीडेंटली जब एक बार इंजरी करते हैं तो समझ में आता है यार इससे ये चीज होती है। हालांकि इसकी जेनेटिक मैकेनिज्म दूसरी भी है कि जो लोग प्रोन होते हैं रोर होते हैं वो इस चीज को समझ पाते हैं, वही करते हैं, हर नहीं कर पाता है, हर चीज नहीं कर पाता है, क्योंकि अपने आप को ब्लेड मारना हाथ पे कोई आसान टास्क नहीं है। और गर्ल्स के अंदर बहुत कॉमनली बिहेवियर है, अगर हालांकि आपको सुनने में लेक्चर में थोड़ा सा अटपटा लग रहा होगा जिसने नहीं देखा हो नहीं सुना होगा, लेकिन इट्स वेरी कॉमन। हम लोग जब देखते हैं कई बार हमारे पास पेशेंट के रिलेटिव से कॉल आते हैं, साहब आज फिर ब्लेड से काट लिया अपने आप, मल्टीपल ऑफ द निशान होते हैं, हाथ पे जगह नहीं बचती तो थाइज को यूज करने लग जाते हैं, एब्डोमिन को यूज करने लग जाते हैं। सो सेल्फ इंजरियस बिहेवियर ये नेगेटिव वे है टू डील विद द स्ट्रेस। नाउ अवॉइडेंस, अवॉइडेंस मैंने पहले बोला था कि फोबिया में कन्वर्ट हो जाता है अल्टीमेटली अवॉइडेंस, कि आदमी उस जगह जाता नहीं है, सोशल फोबिया क्रिएट हो जाएगा उसका, जो भी हो जाएगा कि उस स्ट्रेसफुल जगह को जाएगा ही नहीं। नहीं, देन प्रोक्रास्टिनेशन की चीजों को डिले कर दो साहब, ठीक है ये काम करेंगे ही नहीं, 2 दिन बाद करेंगे, अगले साल करेंगे, 5 साल बाद करेंगे। ओवर परफॉर्मिंग, ये भी एक नेगेटिव वे है कि आप स्ट्रेस को कूप अप करने के लिए और अपनी जो लिमिट्स है उससे ज्यादा परफॉर्म कर रहे हैं, तो ये भी नेगेटिव वे है, क्योंकि वो आपको फिर फिजिकल वियरिंग करेगा, और फिजिकल वियरिंग अल्टीमेटली माइंड को अफेक्ट करेगी, क्योंकि माइंड और बॉडी दोनों आपस में वाइस वर्सा एक दूसरे पर डिपेंडेंट है, एक दूसरे को रिलेटेड है, एक दूसरे को अफेक्ट भी करते हैं। नाउ मेक टाइम फॉर फन एंड रिलैक्सेशन, ये मैंने अलग से स्लाइड पे लिया, हालांकि मैंने पहले टिप्स में बता चुका हूँ। बियॉन्ड ए टेक चार्ज अप्रोच एंड ए पॉजिटिवली एटीट्यूड, पॉजिटिव एटीट्यूड, यू कैन रिड्यूस स्ट्रेस इन योर लाइफ बाई नर्चरिंग योर सेल्फ, खुद को नर्चर करिए। इफ यू रेगुलरली मेक टाइम फॉर फन एंड रिलैक्सेशन, यू विल बी इन बेटर प्लेस टू हैंडल लाइफ स्ट्रेसर वेन दे इनएविटेबली कम। मैंने एक स्लाइड में बहुत पहले आपको लिखा था कि सेम स्ट्रेस डिफरेंट पीपल के अंदर डिफरेंट रिएक्शन जनरेट करेगा, और वही सेम स्ट्रेस एक ही आदमी की लाइफ में अलग अलग टाइम पे अलग अलग रिएक्शन जनरेट करेगा। जब आप हैप्पी गो लक्की टाइम पे हैं, सपोज करिए आपके बच्चे का अचानक रिजल्ट आया, आप एक अच्छे मूड में बैठे हैं और आप किसी ने कहा था आपके बच्चे के तो नंबर अच्छे नहीं आए, और हो सकता है कि वो उसको दोबारा एग्जाम देनी पड़े, कोई स्कूल से फोन आया ऐसा मान लीजिए ना, या आपके मेडिकल कॉलेज से, इंजीनियरिंग कॉलेज से फोन आया, आप पेरेंट हैं, तो आप अभी अच्छे मूड में होंगे तो आप ये कहेंगे कोई बात नहीं, ठीक है दोबारा प्रयास कर लेगा, क्या है, जो जिंदगी बहुत बड़ी होती है। सपोज करिए किसी की 80 साल जिंदगी अपन मान के चल रहे हैं, उसका 1 साल खराब भी होगा तो 80 में से 1 अगर वैसे देखेंगे तो इट्स वेरी वेरी बहुत छोटी सी चीज है, कोई बड़ी चीज नहीं है। उसको अगर दूसरे में देखेंगे तो ये अरे यार ये फेल हो गया अब क्या होगा, ये तो अपने बच्चों से, दूसरे बच्चों से पीछे रह जाएगा, 1 साल में इतना पैसा लग गया इसके, ये हो गया वो हो गया। सो ये डिपेंड करेगा कि आपका उस टाइम ऑलरेडी आप कितने स्ट्रेस से पहले से भरे हुए थे। जैसे मैं इसमें एक छोटा सा आपको एग्जाम्पल और देना चाहूंगा, हमारी एक साइकेट्री में स्केल होती है, स्केल मतलब जिसमें हम नाप तोल करते हैं स्ट्रेस का, वो होती है, उसके मीटर होते हैं, मतलब पैरामीटर होते हैं, वो 51 पैरामीटर होते हैं टोटल, वो स्टैंडर्डाइज स्केल है जिसको हम बोलते हैं प्रेजेंटिव स्ट्रेसफुल लाइफ स्केल। उसमें टोटल 51 यूनिट्स हैं, इवेंट्स हैं सॉरी, जिसके अंदर डेथ ऑफ स्पाउस और डेथ ऑफ पेरेंट्स और डेथ ऑफ सिबलिंग, ये जो है ये नंबर 1 पे है, मतलब इसका स्ट्रेस 100% माना गया है। और फिर आपके जो बाकी स्ट्रेस हैं उनकी रेटिंग कम करते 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 नीचे आया है ना, जैसे डिवोर्स की 95% रेटिंग करी गई है, ऐसे कई सारे स्ट्रेस हैं। बच्चा पैदा होता है आपको, तो वो चाहे लड़का हो चाहे लड़की, उससे कोई मतलब नहीं है अपने को, ये है कि बच्चा पैदा होता है एक रेस्पॉन्सिबिलिटी, तो वो भी स्ट्रेस है। आपका लाइफ में प्रमोशन हुआ है जॉब में, तो वो भी स्ट्रेस है। आपका डिमोशन हो गया, आपको 4 सीट मिल गई, वो भी स्ट्रेस है। लेकिन वो स्ट्रेस कोई चैलेंजिंग होता है, कोई नेगेटिव में आपके लिए होता है, स्ट्रेस तो है अल्टीमेटली, वो स्ट्रेस मतलब आपको जो अनस्टेबल करेगा, जो आपका जो अभी जो कंफर्ट जोन था उससे आपको बाहर जाने के लिए मजबूर करेगा, दैट इज स्ट्रेस। जैसे आपने बच्चा बर्थडे मनाना है सपोज करिए, या मैरिज एनिवर्सरी मनानी है अपने इस एज में, तो उसके लिए फ्रेंड्स को इन्विटेशन देना, ये करना, होटल बुकिंग कराना, इस कोविड के टाइम पे तो वैसे ही बहुत सारे रेस्ट्रिक्शन है कि साहब वो परमिशन लेना, ये करना वो करना, तो वो एक स्ट्रेस तो है ही ना, और उसके साथ साथ जॉब भी करना है, कोविड में जैसे हम मेडिकल वालों को छुट्टी भी नहीं मिलती, उसके साथ साथ ही करना है काम। सो एवरी इवेंट हैज ए स्ट्रेस अटैच विद दैट। तो ये स्ट्रेस का बेसिकली ये होता है कि अगर एक नॉर्मल आदमी को देखा जाए तो वो, मैं पॉइंट्स की बात करी थी, तो 1 साल के अंदर वो 300 पॉइंट्स तक का स्ट्रेस विदाउट एनी सिम्टम्स टॉलरेट कर सकता है, एवरेज आदमी बात कर रहा हूँ, इंडिविजुअल वेरिएशन तो बहुत सारे हो सकते हैं। ऐसे ही लाइफ टाइम के अंदर वो 10 मेजर इवेंट्स का जो स्ट्रेस होता है उतना स्ट्रेस वो इजिली वियर कर सकता है, सपोज करिए मतलब 1000 का हो गया तो वो, लेकिन आपका कम ज्यादा होता रहता है। जैसे कुछ इवेंट ऐसी थी जो प्रमोशन रिलेटेड थी, उसकी 10 दिन 15 दिन रही, फिर वो खत्म हो गया, वो स्ट्रेस लाइफ से माइनस हो गया।
मतलब लाइफ टाइम का स्ट्रेस, मतलब है जिन स्ट्रेस का इम्पैक्ट लाइफ टाइम रहता है उन स्ट्रेस की बात कर रहा हूँ, वो 1000 पॉइंट तक का हो सकता है। सपोज इसका मतलब ये हुआ कि सपोज के लिए किसी की लाइफ में अगर 10 लव्ड वंस जो कि इक्वल टू पेरेंट्स और वाइफ के और बच्चों के होते हैं, वो 10 डेथ अगर हो गई, डेफिनेटली उस आदमी को साइकेट्रिक प्रॉब्लम होने के चांसेस है, क्योंकि उनका इम्पैक्ट लाइफ लॉन्ग रहेगा। सो मेक फन एंड रिलैक्सेशन, इसका मतलब ये होता है कि ये स्ट्रेस का इम्पैक्ट कम करते हैं और हमारी जो लाइफ है उसके अंदर फिर नई चीजों का स्ट्रेस हम झेल पाए, इसका स्कोप आराम से क्रिएट हो जाता है। सपोज करिए इसका दूसरा एग्जाम्पल लें, मैं आपको ये बोलूं कि एक बाल्टी में मैंने एक मग्गा पानी का डाला और वो पानी का मग्गा उसके ऊपर से बह गया बाल्टी के। आप कहोगे यार साइकेट्रिस्ट साहब कैसी बात कर रहे हो, बाल्टी इतनी बड़ी होती है उसमें एक मग्गा पानी डालने से पानी ऊपर से कैसे बह गया उसके। लेकिन अब मैं जैसे अमिताभ बच्चन एक पिक्चर में बोलता है कि साहब मैंने ऊपर वाला हाथ लगाता है, फिर वो कहता है नहीं, वो जज साहब या दूसरा जना कहता है कोई शायद कि भाई वो ये हाइट थोड़ी थी उसकी, तो वो कहता है नहीं मेरी दूसरा हाथ नहीं लगाया मैंने नीचे, वैसे वाली बात है, मैंने अभी दूसरा पार्ट नहीं बताया कि उस बाल्टी के अंदर पहले से इतना पानी भरा हुआ था कि अब वो बस आधा मग पानी जाए इतनी खाली बची थी, तो नेचुरली उसके अंदर एक मग्गा पानी डालेंगे तो पानी ऊपर से बहेगा। इससे हमारा एग्जाम्पल क्लियर हो रहा है कि हम स्ट्रेस हमारा खाली करते रहे, हमारे माइंड से जो इफेक्ट है रेस्पॉन्स है उसको खाली करते रहे, तो क्योंकि लाइफ में स्ट्रेसेस आएंगे इनएविटेबल है, तो उनके लिए हमारे पास जगह बनी रहेगी कि जिनको हम इम्बाइब करके उनका सोल्यूशन कर सकें, अदरवाइज तो हम उसके अंदर जैसे पानी बह गया वैसे अंदर हम भी डिसइंटीग्रेट हो जाएंगे। नाउ टेक टाइम फॉर योर सेल्फ, आस्क योर सेल्फ, एम आई गिविंग टू मच टू अदर्स एंड नॉट एनफ फॉर माई सेल्फ। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं ना, कई आपको देखा होगा, सुनते हो आप ऐसे लाइफ के अंदर, जैसे वाइफ मोस्टली कहती है घर में, मम्मी होती है जो, मैं सबके लिए इतना करती हूँ लेकिन मेरे लिए तो कोई कुछ नहीं करता। अब यहां लाइन क्या आई, मेरे लिए कोई कुछ नहीं करता, यही बात गलत है कि आप ये एक्सपेक्ट मत करिए कि आपके लिए कोई करिए, आपको खुद को करना है अपने लिए। सो आई एम गिविंग टू मच टू अदर्स एंड नॉट एनफ फॉर माई सेल्फ, ये माई सेल्फ वर्ड पे रखिए, ये मत करिए कि दूसरे मेरे लिए नहीं करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन अपने आप को पूछिए, डू आई नीड टू टेक टाइम टू प्रिपेयर माई सेल्फ, पेम्पर माई सेल्फ। आप जैसे मैंने कहा था ना, नार्सिस्टिक पर्सनैलिटी और जो हिस्टोनिक पर्सनैलिटी होते हैं वो ही एक्सपेक्ट करते हैं जनरली कि उनको कोई पेम्पर करे, उनको कोई बोले आज की ब्यूटीफुल लग रहे हैं आप, वेल ड्रेस्ड हैं आप, अच्छे हैं, क्या मस्त लग रहे हो सर, क्या पढ़ाते हो आप, तो क्या मैडम आप अच्छे लग रहे हो, ऐसे जो कमेंट्स होते हैं ना जिनके अंदर टेम्परेली अपनों खुशी मिलती है। तो एक जेंटलमैन या एक जेंटल लेडी होगी वो नेचुरली एक हल्का सा स्माइल का रेस्पॉन्स देगी, लेकिन जो डिपेंडेंट होगा इन चीजों के लिए वो बड़ा खुश होकर बोले अरे अरे थैंक यू आपने तो बहुत अच्छा कर दिया, मूड अच्छा कर दिया आपने। लेकिन अगेन यहाँ पे पेम्पर कौन किस पे डिपेंडेंट हो, आप दूसरों पे, लेकिन दूसरे तो कभी आपको करेंगे कभी नहीं करेंगे, और आपसे जेलस होंगे तो बिल्कुल नहीं करेंगे, आप अच्छे लग रहे हो तो भी जानबूझ के नहीं कहेंगे। जैसे एक पेशेंट थी मेरी लड़की कॉलेज लाइफ की, वो बोली साहब मैं, वो लड़की नेचुरली सुंदर थी कॉलेज में, तो वो बोली साहब कि मेरे को कभी किसी ने, जब मैं सुंदर लग जो कोई मुझे कुछ नहीं कहता, लेकिन एक दिन मैंने बाल ट्रिम करा लिए मेरे छोटे करा लिए, तो मेरी 10 जो फ्रेंड लड़कियां उन्होंने सबने कह दिया यार तुम्हारे तो बाल बहुत अच्छे लगे तुम्हें क्यों कटवा लिए। तो वो लड़की मेरे को बोली सर पर मेरे जब वो बाल बड़े थे तब तुम्हें किसी एक ने भी नहीं कहा तेरे बाल अच्छे लग रहे हैं। तो बात वही हुई ना कि आप दूसरों पर डिपेंडेंट थे, आप ये सोचो ना कि मेरे को मेरे बाल ट्रिम कराना है क्योंकि मेरे को बड़े बाल अभी, क्योंकि कोविड का टाइम है, मेरे को रोजाना धोने पड़ते हैं इनको, वो करना पड़ता है, नहाने में रोजाना दिक्कत आती है, सूखते नहीं है, इनके अंदर मेंटेनेंस भारी पड़ती है, तो मैंने मेरे कटवा लिए, मैं कटवाए एक अलग लुक में अच्छी लग रही हूँ। तो खुद की पैम्परिंग खुद करिए ना, खुद के कमेंट्स खुद को दीजिए कि मैं अच्छा लग रहा हूँ, अप्रिशिएट योर सेल्फ। सो इफ द आंसर आर यस टू द अबव क्वेश्चन, रिफ्यूज टू फील गिल्टी अबाउट इट एंड डू इट। अपने आप को गिल्टी महसूस करिए कि मैं तो अपने आप को पेम्पर ही नहीं करता हूं, वो नहीं करता हूं, अब डू स्टार्ट करिए करना ही। नर्चरिंग योर सेल्फ इज नेसेसिटी नॉट ए लग्जरी। कुछ लोग मैंने देखा है घरों में या बोलते हैं कि साहब इतना क्या आराम चाहिए तेरे को, या अपने आप को नर्चर करना लग्जरी है, आदमी को काम करना चाहिए, मेहनत करनी चाहिए, हमेशा कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए। अरे भाई ये बात सही है, करते रहना चाहिए, लेकिन अपने आप को नर्चर भी करना चाहिए। एक पेड़ से रोजाना आप सिर्फ फल ही तोड़ते रहेंगे, उसको कभी पानी नहीं देंगे, खाद नहीं देंगे, उसका क्या होगा, खराब हो जाएगा, वो बेचारा अपनी कैपेसिटी से बाहर चला जाएगा, मर जाएगा पेड़ ही। सेम वे नर्चरिंग योर सेल्फ इज नेसेसिटी नॉट ए लग्जरी। डोंट गेट सो कॉट अप इन द हसल एंड बसल ऑफ द लाइफ दैट फॉरगेट टू टेक केयर ऑफ योर ओन नीड्स। इंक्लूड रेस्ट एंड रिलैक्सेशन इन योर डेली शेड्यूल्स। स्पेंड टाइम विद पॉजिटिव पीपल।
ये बहुत जरूरी है कि पॉजिटिव पीपल के साथ टाइम स्पेंड करिए। इसकी इंपॉर्टेंस बताता हूं मैं आपको। एक हालांकि ये एक रफ आइडिया है कि एक दिन के अंदर जनरली 50 to 60% या 70,000% सॉरी 1,000 तक हमारे दिमाग में थॉट्स आते हैं अलग अलग तरह के, ठीक है। उसमें पॉजिटिव भी आते हैं और नेगेटिव भी आते हैं। थॉट्स की प्रोसेस जो है वो दो तरह से गवर्न होती है। एक तो ये कि हम खाली बैठे हैं, कोई काम नहीं है, तो हमारे दिमाग में सपोज हम कुछ सोच भी नहीं है किस टॉपिक के बारे में, तो हमारे दिमाग में जो थॉट आएंगे वो क्या आएंगे, बिल्कुल जैसे आकाश में सावन के महीने बादल आते हैं ना, ऐसे बादल आया और चला गया, एक थॉट आया वो चला गया, दूसरा थॉट आया चला गया, कोई थॉट ऐसे है जिनके ऊपर वर्कअप होने लगा, जैसे कई बादल होते हैं ना बरसने लग जाते हैं, वहीं जम जाते हैं आकाश में, वैसे कोई थॉट दिमाग में बैठ ही जाएगा, वो थोड़ी देर करने लग जाएगा। ये सब जब है जब हमने कोई हमारे दिमाग को डायरेक्शन नहीं दी। लेकिन ऑन द अदर वे, अगर हमको कोई जैसे मान लीजिए कोई मूवी देख रहे हैं, उस टाइम हमारे दिमाग थॉट थोड़े चलते हैं, अगर वो मूवी हमारे इंटरेस्ट की है तो, अगर वो अच्छी लग रही है तो सारा हमारा ध्यान उस मूवी में चला जाएगा। और उस मूवी में बहुत सारी इवेंट ऐसी होंगी जो हमें ऐसा लगेगा ये तो हमारी लाइफ का ही पार्ट है, जैसे हमारी लाइफ इस मूवी में दिख रही है, कई जगह आपको लगेगा ऐसा, ठीक है। तो ये बेसिकली थॉट प्रोसेस आपकी किसने गवर्न करी, उस मूवी ने, एक्सटर्नल स्टिमुलस ने गवर्न करी। उस मूवी ने आपको मजबूर कर दिया कि आप उस मूवी में जैसा दिख रहा है वैसा सोचो। तो सेम वे अगर आप पॉजिटिव पीपल के साथ बैठेंगे और उनकी अच्छी बातें सुनेंगे, इंटरेस्टिंग बातें सुनेंगे, तो आपका माइंड नेगेटिव साइड में होते ही मजबूर हो जाएगा कि पॉजिटिव सोचे वो। सो दिस इज द इंपॉर्टेंस, स्पेंड टाइम विद पॉजिटिव पीपल, डू समथिंग यू एंजॉय एवरी डे। कुछ ना कुछ ऐसा रोज करिए जिसको आप एंजॉय करते हैं। कीप योर सेंस ऑफ ह्यूमर, सेंस ऑफ ह्यूमर वर्कप्लेस में भी किया जा सकता है, कहीं भी किया जा सकता है, इवन स्टूडेंट के साथ भी किया जा सकता है, लेकिन उस ह्यूमर का आप डिग्निटी बनाने में, लेवल बनाने में मेहनत कर सकते हैं, उसके आप अलग अलग ब्रैकेट्स बना सकते हैं, उसके नॉर्म डिसाइड कर सकते हैं, लेकिन ह्यूमर को अपनी लाइफ के पार्ट में कहिए। कई जो अच्छे सर, आपकी आवाज थोड़ी होते चली हैं ना, गई। वो हम वो चीज उनको, हेलो आ गई सर, आ गई। आप बीच में आ गई ना, आवाज थोड़ी हाँ चली। हाँ वो कोई फोन आया था मैंने काटा था सर, है ना। सो ह्यूमर इज ए वेरी गुड वे टू डिलीवर योर मैसेज एंड टू कीप योर सेल्फ हेल्दी ऑल्सो। तो ह्यूमर को ऐसा नहीं, ह्यूमर को सिर्फ हम अपने आप को खुश करने में यूज करें, ह्यूमर हम जो जॉब जो टास्क कर रहे हैं उस टास्क के अंदर भी यूज कर सकते हैं। बहुत सारे आपने लेक्चरर या रीडर देखे होंगे कॉलेज के अंदर जो ह्यूमर के साथ पढ़ाते हैं बच्चों को, उसमें वो खुद भी खुश रहते हैं और वो बच्चे भी क्लास लेते हैं, उनकी क्लासेस में आप देखिएगा 90% से ज्यादा अटेंडेंस रहती है। सो इसीलिए मैंने कहा कि कीप योर सेंस ऑफ ह्यूमर, ये सेंस हर इंसान के अंदर होता है, हमें बेसिकली उसको जगाना होता है, उसको एक्सप्लोर करना होता है, उसको यूज करना होता है कि कैसे यूज करेंगे हम। नाउ व्हाट टू डू इफ प्रिवेंटिव मैनेजमेंट फेल्स, दिस इज द लास्ट स्लाइड ऑफ दिस। अगर हमने ये सब कुछ कर लिया फिर भी फेल होता है तो नेचुरली, ये मैंने स्लाइड क्यों दी इसकी भी इंपॉर्टेंस बताऊंगा, टेक हेल्प ऑफ काउंसलर एंड कंसल्ट साइकेट्रिस्ट। ये क्यों दिया मैं इस पे आ रहा हूं, क्योंकि आपको लगेगा ये तो कॉमन सी बात है, क्यों कह रहे हैं, नहीं, ये हम तो कर रहे हैं क्योंकि हम पढ़े लिखे लोग हैं, हमें पता है, लेकिन हमारे बहुत सारे रिलेटिव, हमारे बहुत सारे जो गांव के लोग हैं, हमारी कॉलोनी के लोग हैं, वो क्या करते हैं ऐसी चीजों के अंदर, भोपों से इलाज कराते हैं बेबी, उसको ऊपर की हवा मानते हैं, इवन फीमेल्स को आपने देखा प्रताड़ित तक किया जाता है। तो ये मैसेज हमें तो पता है, लेकिन ये मैसेज हमें बाकी सोसाइटी को भी देना है कि ये साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स होती हैं, इनके लिए आप काउंसलिंग करिए, काउंसलिंग करवाइए या ट्रीटमेंट लीजिए, लेकिन इन भूपों के पास और ये जो ऊपर की हवा, ये सब मान के, देवी देवता प्रकोप और महात्मा परमात्मा जो आत्मा का प्रकोप है, ये सब चीजें मत करिए, इससे वो साइकेट्रिक प्रॉब्लम इग्नोर होगी। मैंने क्या कहा, एक आदमी जो सपोज करिए एक फीमेल है वो स्ट्रेस में है ऑलरेडी, गाँव की बेचारी है, और देखो एक स्टडी, चलिए एक फिनोमेना समझाता हूँ सर, आप टेक्निकल लोग हैं तो, एक आपने बहुत कॉमनली देखा होगा कि अचानक एक लड़की के अंदर उसकी सारे क्लेंचिंग ऑफ टीथ हो जाते हैं, क्लासेस में आप देख के कई और सिचुएशन होती है, मैं आपको बता रहा हूँ इसलिए कि जनरली फीमेल में होती है, इसलिए मैंने बोला है, मेल फीमेल दोनों में हो सकती है लेकिन मोस्टली फीमेल में होती है, इसलिए फीमेल का एग्जाम्पल दे रहा हूँ। बच्ची है कोई फर्स्ट ईयर की आपके कॉलेज में और अचानक उसके बेहोश हो गई, बेहोश होने का पैटर्न होता है वो इस तरह का होता है कि देसी भाषा बोलो तो बत्तीसी बंद होगी, मतलब क्लैचिंग ऑफ टीथ होगी, आंखें रोल कर रही हैं लेकिन थोड़ी थोड़ी, ऐसे लग रहा है आंखों को अगर आप खोलने की कोशिश करेंगे तो वो फोर्स लगाएगी, मतलब आपको खोलने नहीं देगी हल्का सा, ठीक है ना। और अगर हाथ आप उसका उठाएंगे तो आपको बिल्कुल फ्लेक्सिबल फील होगा, लेकिन उसके हाथ को छोड़ के उस मुंह पे जाने, ऐसा डायरेक्शन छोड़ेंगे उसके मुंह पे अगर आप गिर जाए तो लग जाए, तो आप देखेंगे वो हाथ वहां मुंह पे नहीं गिरेगा, वो ग्रेविटेशन फोर्स के कारण वो साइड में गिरेगा, मतलब उसकी मसल टोन और उसके रिफ्लेक्सेज उतने तो कॉन्शियस रहते हैं कि उसको इंजरी नहीं हो,
वो बेहोश होगी, गिरेगी तो भी बेंच से इतनी धरी से गिरेगी कि चोट नहीं लगेगी उसको, लेकिन ड्रामेटाइजेशन पूरा होगा उसके अंदर। ऐसे गिरेगी जैसे अचानक पता नहीं क्या हो गया, अब आप कॉलेज में रश हो जाएगा, बिल्कुल क्योस हो जाएगा, वो स्टूडेंट्स भी सारे फिर जाएंगे, टीचर भी कहेंगे, कोई हो सकता है ये आरोप भी लगा दे, साहब टीचर ने पता नहीं क्या कैसा पढ़ा दिया, क्या कर दिया इसको, पर्सनल टीचर डांट दिया था, ऐसी ऐसी हो गई बदल की, पेरेंट्स हो सकता है ऐसे कह दें। ये बहुत अनकंफर्टेबल सिचुएशन होती है जो आपके सामने आ सकती है कई बार, ये बेसिकली एक स्ट्रेस का रिएक्शन है और हम लोग इसको बहुत अच्छे से डील करना जानते हैं, क्योंकि हमारे पास जब भी ऐसा पेशेंट आता है इमरजेंसी लेके आता है, 10-20 रिलेटिव और साथ में आते हैं, अरे डॉक्टर साहब जल्दी देखो बेहोश हो गई साहब, बहुत बुरी तरह से, सीटी स्कैन कराओ, फलाना कराओ, ये कराओ, जबकि कुछ भी नहीं करना होता है सिचुएशन में। सिंपली आप उस पेशेंट को अगर रीएश्योर कर देंगे, अपने आप पे छोड़ देंगे, तो भी वो रीगेन कर लेगा, लेकिन ये आप लोगों को नहीं करना है, क्योंकि आप लोगों की जब तक सराउंडिंग के सारे लोग इस बात के लिए एजुकेटेड नहीं, जब तक नहीं करें आप, क्योंकि वरना ये लगेगा साहब कि इस पेशेंट को तो नहीं क्या हो रहा है, इनको तो परवाह ही नहीं है, ये तो बिल्कुल ही केयरलेस लोग हैं, इनके तो दिल ही नहीं है कोई, तो ऐसे आरोप लगने से आपकी रेपो खराब हो जाएगी। तो उसमें क्या है कि कई बार हमें जानबूझ के ऐसा प्रटेंड करना होता है, यस वी आर टेकिंग ए सीरियस नोट फॉर दिस पेशेंट, बट ड्रामा मत करिए, भीड़ कम कर दीजिए और ये कहिए कि साहब यस वी आर मैनेजिंग द सिचुएशन, वी आर ऑब्जर्विंग द सिचुएशन एंड इफ नीडेड वी विल कॉल ए डॉक्टर और वी विल टेक हर टू ए डॉक्टर, ये आप मैसेज जरूर दीजिए, वरना तो स्टूडेंट्स ही आपके खिलाफ नारेबाजी करने लगे, स्टूडेंट्स आप देखो कैसा टीचर को पढ़ाने की पड़ी है, बच्ची बेहोश हो गई। ठीक है, अब यही चीज जब गाँव में होती है तो क्या कहते हैं उसको, अरे साहब इसके अंदर देवी देवता आ गए, ठीक है ना, गर्दन हिल रही है, ये हो रही है, तो अगरबत्ती कर देंगे, धूप बत्ती कर देंगे, और कोई गांव में कोई महाराज होगा तो उसके पास ले जाएंगे, और वो झाड़ फूक करके, क्योंकि ये सेल्फ लिमिटिंग इलनेस होती है, 1-2 घंटे बाद में, 15 मिनट बाद में खुद ही ठीक हो जाएगा, और वो नेचुरली वहां तक ले जाएंगे, वो झाड़ फूक करेगा या कोई स्मेल तीखी, सपोज करो कोई गई, जैसे पुराने जमाने होता है ना जूता सुखाने से बिरिया दौरा खत्म, मतलब बेसिकली वो बिरिया दौरा ठीक नहीं होता था, वो जो ये इस तरह के एंजाइटी के जो दौरे होते हैं वो क्या होते हैं, बेसिकली स्टिमुलस डिपेंडेंट होते हैं, जब वो उस अगर उस पेशेंट के आप चूटी काटेंगे उससे उठ सकता है वो, उसके मुंह में छिटी मारेंगे तो उठ सकता है वो, उसका सिंपली आप नाक बंद कर लीजिए थोड़ी देर, एक सिंपल टेक्निक है, तो भी उसकी बत्ती सी खुल जाएगी, वो एकदम से घबरा के उठ जाएगा, उसका बेहोशी टूट जाएगी, उसकी वो जो सो कॉल्ड बेहोशी है, बेहोशी नहीं हो बेसिकली, सो कॉल्ड बेहोशी है, क्योंकि उसके प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्सेस उस टाइम सारे काम करने होते हैं, जबकि बेहोशी के अंदर प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्सेस भी अबॉलिश हो जाते हैं, तो वो बेहोशी नहीं है बेसिकली, एंजाइटी का एक रिएक्शन है जिसको हम हिस्टेरिकल रिएक्शन बोलते हैं वो है ये। अब क्या होता है कि वो भोपियोक्रेटी मिल जाती है कि साहब उसके पास लेके गए तब ठीक हुई, जाके वो मंदिर में लेके गए, वहां जाके इसको लेटाया बच्ची को, तब जाके ठीक हुई, क्योंकि वो जो टाइम था उसमें ठीक हुई। अब वो जूते वाली बात करता हूं मैं, तो जूता सुंघाया, वो जूता इतना गंदा था कि उसके अंदर इतनी तीखी स्मेल थी कि साधारण साधारण आदमी उसको सूंघ ले तो वो नींद से उठ जाए, तो वो क्यों नहीं उठ जाएगी, तो वो मिर्गी के दौरे में जूता सुंघाने की परंपरा अभी तक भी इसलिए चलती है, बेसिकली मिर्गी का दौरा होता ही नहीं था, क्योंकि हिस्टेरिकल रिएक्शन के अंदर, एंजाइटी रिएक्शन में कई बार मिर्गी के दौरे जैसा ही दौरा आता है, और वो जो नॉन साइकेट्रिस्ट या नॉन न्यूरोलॉजिस्ट होगा, नो फिजिशियन होगा, वो उसको मिसडायग्नोज कर सकता है, जो कि गलती गांव की पॉपुलेशन वो जनरली करती है, लेकिन हम पढ़े लिखे लोग भी कई बार दबाव के अंदर, परिवार के दबाव के अंदर ऐसा कर लेते हैं, कई बार मेरे पास बहुत सारे लोग आते हैं, अच्छी एफ्लुएंट क्लास के लोग आते हैं कि साहब वहां ले गए थे, वहां ले गए थे, जान तरीके भी करा ली, मैंने कहा भाई आप तो पढ़े लिखे लोग, आपने क्यों कराया, अरे साहब हम तो पढ़े लिखे हैं लेकिन वो बुआ जी हैं, मामा जी हैं, फलाना है, वो नहीं माने, ये नहीं माने, उन्होंने कहा करा तो लोग, क्या दिक्कत है, अब कराने का नुकसान क्या, वो बता रहे हैं हम आपको, सपोज करिए आपने उस इलाज के लिए अडॉप्ट कर लिया कि वो इलाज करा रहे हैं, ये क्योंकि स्ट्रेस मैनेजमेंट पार्ट है, इसलिए मैं बता रहा हूँ आप सबको कि ये नेगेटिव पार्ट है डील करने का, नेगेटिव वे है डील करने का, आप एक फीमेल ऑलरेडी बेचारी स्ट्रेस के अंदर है और उसको पास भोपे के पास लेके गए, तो एक तो उसका आपने कॉन्फिडेंस ब्रेक कर दिया कि उसको एक तो ये मैसेज दे दिया कि तेरे को ऊपर की आत्मा और ऊपर की हवा का दौर है, तो उसकी होपलेसनेस वैसे क्रिएट हो गई, साहब मेरे मेरे ऊपर तो ऐसी चीज का प्रकोप है जो मेरे कंट्रोल में नहीं है, मेरे हाथ में नहीं है, मैं तो मजबूर हूँ, मेरे तो होगा ही ऐसा, तो एक तो आपने उसके अंदर उसका कॉन्फिडेंस ब्रेक कर दिया, दूसरा आपने उसके अंदर वो भोपा जो इलाज करेगा उस इलाज का लेवल आप जानते हैं क्या होता है, कई बार तो गर्म चिमटा लगा देगा, कई बार कुछ और कर देगा, मिर्ची का छोंक सुगाएगा उसको कुछ और करेगा, वो जो उसको बेचारी को एक यातना मिलेगी, उस यातना से स्ट्रेस क्रिएट होगा उसकी लाइफ में, तीसरी चीज सबसे गंदी चीज जो होगी वो सोसाइटी में उसके लिए स्टिग्मा क्रिएट हो जाएगा, सारे लोग उसको बड़ी गंदी नजर देखेंगे उसकी, इवन अगर वो लड़की कुंवारी तो भी शादी होने में 10 प्रॉब्लम आएंगी, तो आप सोचिए आपने उस एक छोटे से स्ट्रेस के ऊपर उस गलत मैनेजमेंट के तरीके से कितने सारे स्ट्रेस ऐड कर दिए, ये मैं नेगेटिव लिस्ट में लिखना भूल गया था, लेकिन ये क्योंकि समझाने का है इसलिए लिखने समझ में नहीं आता वहां पे शायद, तो ये भी एक नेगेटिव वे है जिसको हम तो शायद डिस्करेज कर चुके हैं पढ़े लिखे लोग, लेकिन हमारे रिलेशन में, हमारे रिलेटिव में, कॉलोनी में भी बहुत सारे लोग हैं जो इसी को यूज करते हैं, उनको भी हमें समझाना है, डिस्करेज करना है, क्योंकि ये चीजें अगर प्रटेंड करेंगी तो उस चीज से अफेक्टेड कहीं ना कहीं पूरी सोसाइटी रहती है, सोसाइटी का जो रिफ्लेक्शन है वो हमारे ऊपर भी आता है धीरे धीरे। सो टेक होम मैसेजेस, स्लो डाउन, मैंने कहा था ना कि स्लो डाउन रहने से थोड़ा माइंड रिलैक्स रहेगा, अभी पेसिंग रहेगी, रिलैक्स रहिए, लाइफ को एंजॉय करते रहिए, टेक इट इजी, वो 3 डेट्स वाली एक गाना है ना,
लाइफ गोल गोल गाना याद नहीं आ रहा मेरे अभी, पर वो टेक इट इजी ऐसा कुछ है ना, और गो आउटसाइड, और हमारे एक चेहरे पे हमेशा स्माइलिंग फेस रखने की कोशिश करिएगा। सो गुड बाय टू स्ट्रेस, विद दैट दिस लेक्चर इज फिनिश्ड, थैंक यू फॉर लिसनिंग। हाँ सर, आपको सुन के बहुत रिलैक्स हो गए वास्तव में। बहुत ही अच्छा, आपने साधारण भाषा में समझने के लायक बिल्कुल आपने मेडिकल टर्म्स को बचा बचा के काफी अच्छा समझाया। मुझे आशा है हमारे पार्टिसिपेंट्स भी कमेंट्स में तो अच्छा अच्छा लिख रहे हैं, तो कोई कुछ पूछना हो तो पूछ सकते हैं। हाँ सर, यस सर, Participants, if they wish to ask any question, they may ask Dr. Sir directly. Either write in chat or unmute yourself. Any participant, if they wish to ask any query. Professor Pusarkar, yes. Yes. Yes, I want to ask one small question. Yeah. See, we create stress because we want more and more. Maybe the gist which we have, the humankind has, to acquire things which we didn't want at all in life also. Yeah. So how this what I can say, this intention of the humankind can be reduced so that automatically there will be no stress. सर ये मैंने लेक्चर में इंक्लूड भी किया था कि आपको अपनी पेसिंग को समझना है, स्लो डाउन होना है, और एक्सपेक्टेशन आपकी पहले से आपको पता होनी चाहिए। वो पता होने के बाद आपकी पेसिंग और आपका कितना कैपेसिटी वो आइडेंटिफाई करके, इसी को हम रिस्ट्रक्चरिंग बोलते हैं, कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग। It is okay, but you know, sir, looking at the doorstep, even if I decide myself, कि भाई मैं आज मुझे एक्टिवा से काम हो जाता है, लेकिन बाजू के घर में गाड़ी देख के मेरी तमन्ना बढ़ जाती है, वो सर मैं एग्जांपल देना ही चाह रहा था, आपने बोल दिया, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। ये बेसिकली उसको सोशल प्रेशर बोलते हैं, पीयर प्रेशर बोलते हैं। ये मैंने जानबूझ के इसमें इंक्लूड नहीं किया था, मैंने कहा टेक्निकल लोग हैं, इंजीनियरिंग के लोग हैं, ये सर कॉमन है पीयर प्रेशर, और उसका इफेक्ट आता है हमारे ऊपर। इसी के लिए हम बोलते हैं जो एक कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग होती है ना अपनी, कि हमें चीजों को, वही मैंने बोला ना डायरी लिखनी है कि हमारे ऊपर ये इफेक्ट आया, फिर हमें उसमें ये भी तो लिखते हैं कि हमारी लाइफ में इस चीज की कॉन्सिक्वेंस क्या, कितनी जरूरत है, क्या है क्या नहीं है। तो वो हम अगर हमारी कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग करते रहेंगे अगर बार बार, तो इस चीज का इफेक्ट कम हो जाएगा। क्योंकि ये जो ह्यूमन काइंड का नेचर है ना, ये एक तो आप देखेंगे हर एक के अंदर नहीं होता है, और हर एक के अंदर एक लेवल जैसा नहीं होता है। सो उसी के अकॉर्डिंग हमारी कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग करनी है। सपोज करिए जैसे एक आदमी, मैंने एक एग्जाम्पल देता हूँ, मेरे को एक जने ने कहा भी था, एक जने ने, कि गरीब का बच्चा रोड पे अगर पैदल चलता है ना, तो लोग कहते हैं इसके पास गाड़ी घोड़ा नहीं है इसलिए पैदल चल रहा है, लेकिन रईस का बच्चा अगर पैदल चलता है तो लोग कहते हैं साहब ये वॉक कर रहा है। सही है। यही हम ह्यूमन काइंड से अपने को अलग अलग तरीके से उसको ये एक बात को ढलते हैं, और कभी आप स्ट्रेस, गरीब लोगों का स्ट्रेस कभी देखते नहीं है, क्योंकि हाँ, नहीं होता। वो बेसिकली जो अपनी बेसिक नीड है उनके लिए फाइट करते हैं, उनके पास वो स्ट्रेस नहीं है जो हम झेल रहे हैं। हम सारे के सारे स्ट्रेसेस वो ले रहे हैं जो हमारी लाइफ में कायदे से उनकी प्लेस है ही नहीं। करेक्ट, राइट सर। डॉक्टर साहब, एक चैट में लिखा है एक पार्टिसिपेंट ने, हाउ टू ओवरकम स्ट्रेस ऑफ डेथ ऑफ फैमिली मेंबर। या देखिए, फैमिली मेंबर की जो डेथ का स्ट्रेस है, वो मैंने एक प्रेजम्पटिव स्ट्रेसफुल लाइफ स्केल बताई थी, उसमें बोला भी था कि वो सबसे हाईएस्ट स्ट्रेस होता है लाइफ का, जिसको 100 पॉइंट मार्किंग करी गई हमारी तरफ से। ये स्ट्रेस नेचुरली जो स्ट्रेसेस होते हैं उनके अंदर एक नेचुरल ग्रीफ रिएक्शन होती है, वो सबसाइड कैसे होती है वो पाथवे बता रहा हूँ। पहले मैं आपको 2 वीक तक इसका मैक्सिमम इफेक्ट रहता है आदमी के ऊपर, 6 वीक तक उसका इफेक्ट काफी माइल्ड हो जाता है, और मैक्सिमली ये 6 महीने तक रहता है, तो इसको हम नॉर्मल बोलते हैं। लेकिन अगर बियॉन्ड 6 मंथ ये स्ट्रेस रह रहा है, या 6 वीक के बाद इसकी इतनी ज्यादा सीवियरिटी है कि उसमें नींद नहीं आती है, रात को सपने आके आदमी अचानक उठ जाता है या कुछ और कर देता है, तो डेफिनेटली इसने हमारे ऊपर इम्पैक्ट डाल दिया है और साइकेटिक प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है। तो उसके लिए फिर साइकेट्रिस्ट या काउंसलर की हेल्प लेनी पड़ेगी, क्योंकि उसके अंदर
वो मैं इसमें से नहीं समझा पाऊंगा, क्योंकि वो हर इंडिविजुअल के लिए अलग अलग है, क्योंकि उस आदमी की आपकी लाइफ में इंपॉर्टेंस क्या थी, अब उसके जाने के बाद में आपकी लाइफ में जो वैक्यूम हो गए उनके अल्टरनेटिव आपके पास क्या हैं। तो ये सारा वो है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स उस आदमी के अंदर देख करके समझाना पड़ेगा, लेकिन इसका बेस्ट वे यही है कि इस टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली आप देखें और सीवियरिटी ऑफ द इफेक्ट जो आपको हो रहा है उसमें नापें कि भाई देखिए, जैसे नॉर्मली किसी के नियर एंड डियर की डेथ जाती है तो अगर आज तीसरे दिन कोई आगे पूछता है तो वो आदमी एकदम से रोने लग जाएगा और कुछ बता नहीं पाएगा, लेकिन वही इवेंट अगर उसको कोई एक साल बाद पूछेगा तो कहेगा साहब उनको चेस्ट पेन हुआ था, हॉस्पिटल लेके गए थे और साहब ऐसा लग रहा है भगवान ने इतने दिन दिए थे, तो खैर वैसे तो ठीक है कोई बात नहीं, देखो हर आदमी की इंपॉर्टेंस लाइफ में होती है, हर आदमी रहना चाहिए धरती पे, लेकिन अब मोक्ष पाया ठीक है, तकलीफ नहीं पाया ये एक अच्छी बात है। तो ऐसे करके वो एक समझा के खुद नहीं, मतलब वो स्ट्रेसफुल इवेंट था खुद ही एक वो बात कह देगी जिसके अंदर समझ भी गया, वो सामने वाला भी समझ गया भाई इस पे इतना इम्पैक्ट नहीं है। तो कहने का सेंस ये है सर कि वो स्ट्रेस आपके ऊपर कितना इम्पैक्ट टाइमलाइन के अकॉर्डिंग छोड़ रहा है उसके अकॉर्डिंग उसको मैनेज करिए कि ये नॉर्मल रेंज में है या अबनॉर्मल रेंज में। अगर अबनॉर्मल रेंज में तो डेफिनेटली काउंसलर या साइकेट्रिस्ट की हेल्प लेनी पड़ेगी, या अपने फैमिली मेंबर्स जो कि हमें रीअश्योर कर रहे हैं उनकी थोड़ी हेल्प लेनी पड़ेगी। Any other participant? One participant has written how to overcome inferiority complex. इन्फिनिटी कॉम्प्लेक्स है सर ये, मैं फिर वही कह रहा था कि इसमें कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग की कि हमारा जो माइंड है वो किसी चीज को कैसे इंटरप्रेट करके क्या थॉट प्रोसेस आता है और क्या हमारा उसके ऊपर एक्शन के रूप में हमारा माइंड सोचता है कि मुझे क्या करना चाहिए, ये कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग करनी पड़ती है। और ये कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग अगर इन्फिनिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार है तो बेटर है कि काउंसलर या साइकेट्रिस्ट के साथ हो, या फिर लाइफ में कोई बहुत सक्सेसफुल इंसान होता है उसके पास जाएं, लेकिन ये ध्यान रखें उसके अंदर कि सामने वाला जो भी आपका काउंसलर साइकेट्रिस्ट है वो ये बताने की कोशिश ना करे कि मैं तो ऐसे करता हूं, नो नो, उस आदमी के अंदर इस सिचुएशन के अंदर क्या कैपेबिलिटीज हैं जिनको वो यूज करके इसे ओवरकम कर सकता है, तो उसको फैसिलिटेट करना है रादर कि उसको हमें लेक्चर पिलाना है। Your session has aroused so much interest that so many people have written me on Google form also that they have found it very useful. One more participant has written how to handle stress because of expectation from the people we attached. देखिए इसमें यह है कि हमेशा आपको मैंने कहा था कि इतना ओवरबर्डन कभी मत होइए कि आप स्ट्रेस में आ जाएं, आपकी लिमिट्स पहचाननी है, आपके घर में अगर इतने सारे लोग हैं आपसे अटैच्ड हैं जो आपसे एक्सपेक्टेशन रखते हैं तो आप वर्क को डिवाइड करिए, रेस्पॉन्सिबिलिटीज को डिवाइड करिए। सपोज करिए मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि आपके घर में आप लेडी हैं एक मान लीजिए कोई भी, और वो वर्किंग भी है और घर का सारा काम भी सुबह देख के जाना है उसको, घर वालों की सबकी एक्सपेक्टेशन है भाई ये जॉब में भी वहां पे कोई शिकायत नहीं आनी चाहिए, साहब आज लेट हो गया, ऐसा कोई फोन नहीं आना चाहिए, ये भी नहीं होना चाहिए वो भी नहीं होना चाहिए। तो अब वो बेचारी क्या करेगी, सुबह पहले उठते ही घर को सारे को जमाएगी, डस्टिंग करेगी, बच्चों का खाना बना के जाएगी, ड्राइंग रूम पे रख के जाएगी, तो उसको मैनेज ये करना है कि बच्चों को धीरे धीरे सिखाना है। जैसे मैंने खुद ने कई बार यूज किया, हम हॉस्पिटल बिजी होते हैं इस कोविड के टाइम में कि बच्चे घर पे ही थे, तो मैंने जब बच्चों को बोला कि बेटा ये सारा घर बिखरा हुआ है इसको आप सेट कर दीजिए तो फिर आपको मैं वो टॉफी दूंगा या मोबाइल 10 मिनट खेलने के लिए दूंगा, तो वो 10 मिनट के अंदर उन बच्चों ने अपने खिलौने विलौने सब जगह पे जमा दिए खटाखट, जबकि मैं खुद उस काम को करता तो मुझे शायद आधा घंटा लग जाता क्योंकि तो भाग भाग के फटाफट करेंगे। अच्छा उन्होंने खुद ने जमाया है तो अगली बार मुझे वो ये नहीं पूछेंगे पापा वो चीज कहाँ रखी है, क्योंकि उन्होंने खुद ने रखी तो खुद को याद रहेगी। वर्क को डिवाइड करिए, यहां मैंने हालांकि मेरा एग्जाम्पल दिया लेकिन वो एग्जाम्पल जस्ट एक सिचुएशन समझाने के लिए दिया है, ये नहीं कह रहा हमें यही करना है, मतलब आप वर्क को डिसेंट्रलाइज करिए, लोगों को एक्सपर्ट करिए, जो काम आप कर रहे हो लोगों को एक्सपर्ट करिए, अपने जैसे हैंड्स क्रिएट करिए अपने फ्रेंड्स के अंदर या अपने फैमिली के अंदर, यही उसका तरीका है। आपके पास दिन 24 घंटे का जैसे औरों के पास है, राष्ट्रपति अमेरिका के पास भी 24 घंटे हैं, मोदी जी पास 24 घंटे, हमारे पास 24 घंटे हैं, तो इसका मतलब हमारी सबकी डिफाइंड कैपेसिटी है विद टाइम लाइन। अब हमारे पास अगर काम ज्यादा है तो वी हैव टू क्रिएट मोर हैंड्स। बिल्कुल सर, यही बात पुसादका सर मुझसे एग्री करेंगे कि हमने आईआईटी में यही सिखाया जाता था। हमारे यस जो सर, एस्टीम प्रोफेसर थे वो काम बांटते रहते थे और वो यस सारा काम खुद नहीं करते थे, राइट राइट सर, कहते हमने हैं ना 3 साल आजकल अच्छा में अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर वो होता काम किया। है, मैं बोल रहा हूँ सर एक लाइन से, अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर वो होता है जो काम करना जानता है लेकिन साथ में करवाना भी जानता है। करेक्ट,
एग्जैक्टली सर, एग्जैक्टली। तो वो जब करवाना सीखता है तो वो अपने जैसे कई हैंड्स बना देता है, इसलिए काम जल्दी होने लगता है या और लोग मास्टर होने लगते हैं। यस यस यस। और मैं एक अपॉर्चुनिटी लूंगा कि जो आपके फीडबैक के रूप में आए हैं, मैं जब एक मिनट में उसको प्रेजेंट करूंगा इस शेयर स्क्रीन करके। यस सर। आई थिंक ये स्क्रीन विजिबल है? नहीं सर, मेरे को तो विजिबल नहीं हुआ अभी। विजिबल विजिबल डॉक्टर साहब दिख रहा सर? सर मेरे को नहीं दिखी, पता नहीं क्या मेरे साथ कोई, मैं क्या करूं इसमें। आप तो पिछले रोल को थोड़ा एक तरफ पिन करना पड़ेगा सर। हैं अग्रवाल सर को पिन पिन करना पड़ेगा, पिन। अच्छा ओके ठीक है, हाँ कर लिया सर मैंने पिन। हाँ आ गया सर। तो इस हाँ, तो मैंने इसमें ये गूगल फॉर्म पे पूछा था कि रेट ऑन ए स्केल ऑफ 0 to 3 हाउ वाज दिस सेशन, 3 बीइंग एक्सीलेंट। तो 87% पार्टिसिपेंट इसको 3 रेटिंग दिए हैं। मेन चीज जो मैं बताना चाह रहा था कि राइट इन द लाइन मेजर टेक अवे फ्रॉम दिस सेशन। तो जैसे अधिकतर लोगों ने नीचे लिखा है रिलैक्स, द बेस्ट सेशन ऑफ द एफडीपी रिलैक्सेशन and this is the importance of how to become happy. ये इन लोगों ने अपने आप लिखे हैं सर शब्द। थैंक यू सर, थैंक यू। मतलब इसमें हमने ये कहा था टेक अवे क्या है सेशन के, तो वो इनसे पूछे थे सर। सो नाइस सर, थैंक यू। सो विद दिस फीडबैक I take this opportunity to thank Dr. Vinod sir once again on behalf of my organization, Rasta Technical University, and my own behalf. Sir, you have spared time despite very hectic schedule, and our participants have liked it, and I think they will use this in their life. Thank you once again, sir. Thank you, sir. Thank you. I take your permission to close this.